हाँ मुझे एक बार वो लाइव आ रहे क्या देखना है मेरे इस पर। सो रहा है क्या?
हेलो। हाँ हाँ बच्ची, एम आई विजिबल? ओके ओके ओके, चेक फॉर साउंड। हाँ वन सेकंड, आई एम पुटिंग यू ऑन म्यूट। हेलो हेलो, एम आई ऑडिबल? यस यस, अच्छा फाइन। आई एम जस्ट ट्राइंग टू मेक दिस अ लाइव सेशन, सो आई जस्ट चेक द ऑडियो एंड देन वी कैन गेट स्टार्टेड। मची, चेक इफ यू कैन हियर मी स्पीकिंग। ओके कॉपी, फिर ज्वाइन कर ले मीटिंग, थोड़ी देर में आ जाना। वूहू, सो मेनी पीपल। यू आर पॉपुलर दानिश। ओ माय गॉड, तेरे को कमरे में आने बोला था, तू तो आया नहीं। कैन वी सी सम फेसेस? सब लोग ऐसे बंद करके क्यों ज्वाइन कर रहे हैं यार? अरे अभितोष, क्या हाल है? म्यूट है, म्यूट है तू। हाय बढ़िया बढ़िया। अमन। कहाँ पे? बॉम्बे में? हाँ भैया, बॉम्बे में हूँ। अरे तू क्यों ज्वाइन कर रही है सेशन? कर लेते हैं, कुछ मिल जाएगा थोड़ा बहुत। एग्जाम दे रहे क्या? हाँ क्या बात है, नाइस। कैंपस के साथ कुछ लोग भी अच्छे लग गए वहां के। हाँ अरे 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 अरे, लोग तो कैंपस बना रहे। यार काफी लोग आ गए यार, आई डिडंट एक्सपेक्ट सो मेनी पीपल। गौरव आया क्या? ओ, वी हैव 50 पीपल ऑलरेडी। तो क्या चल रहा है? मैं बहुत अनप्रिपेयर्ड हूँ यार आज, मतलब मैत्रिया। हाय दानिश। हाय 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 साहिल। कहाँ कहाँ से लोग ज्वाइन कर रहे हैं? सो आई एम सही फ्रॉम है जयपुर। मैत्रिया,
I am from Jaipur. Oh, nice. Hi, Amol. Hello. We'll wait for like 5 minutes and then we can begin with the session. So what I've done is I've sent over invites to my peers, but I don't know who all are joining. So whoever joins will be a bonus for us. Otherwise, it's just going to be me stuck with your questions. The time, I think I have Avichal here, who is from Art Direction Department. He's my junior. And Gaurab Malik, he's my classmate. He's from Editing Department. Or koi hai kya FTI ka? Also, Abhitosh, I know Abhitosh because he's assisted us in our projects. And he's a very sweet chap, works hard. I didn't know he's appearing for exam. Appearing. How is it? हम जब मिले थे तो तेरे को मतलब ऐसा तो लग नहीं लग रहा था तू एग्जाम देगा तू already a Bombay actor why do you need FTI? मेरा fourth को last date था ना exam का third को रचित भैया से बात हो गया. अच्छा ओके वो बोले भर दे तो मैंने कहा ठीक है भर देता हूँ. एक्टिंग से कोई आया क्या? और ये डायरेक्शन वाले सब इतने भाव खा रहे हैं. सबको मैंने बोला आ जाओ आ जाओ आ जाओ. Just want to thank you for all the insightful work that you are putting in for helping me. Dr. DS, admit card aa gaya, anxiety max. Thank you, Raji Krishna. Kahan yaar, shakal bhi dikha gaya. I think we have a good number to start. Hi, Rajiv. Oops. You're applying for which department? Direction and screenplay, brother. Okay. And also screenwriting as well. Okay, great, great. So I'm still working on the direction video. I haven't got anyone to talk to right now because it's a very tight schedule also for all of us in FTI. So, and I think Google Meet mein cap rehta hai kya 100 people ka? Nahi 400 bhi aa sakta hai. Haan kya? Sushya Telang. FTI में 3 year कोर्स के लिए 5 year लगते हैं क्या? If yes, why? It's a good question to start with. So I recommend all of you to just post your questions and please show up so that we can have a dialogue with each other. Online class जैसा नहीं करते हैं. So it be a more interactive session for all of us. Hi, Suraj, Mukundan. Hello. Nice to meet you guys. Hello, sir.
So the reason I'm doing this is because you know, it's a very transformative thing to join FTI, and when I was looking for help to, you know, get into the place, there were not much resources available. So when एक कम्युनिटी बना तो आई अंडरस्टूड दैट मोर पीपल आर इंटरेस्टेड बट दे डोंट हैव समवन टू टॉक टू सो आई वांट टू बी अ ब्रिज दैट गैप एंड पुल इन मोर पीपल टुवर्ड्स द इंस्टीट्यूट एंड इट्स अ इनक्रेडिबल एक्सपीरियंस टू बी अ पार्ट ऑफ द इंस्टीट्यूट एंड मतलब You will entirely change as a person jab nikal rahoge. So I'll tell you where I am right now. I am in my FTI hostel, and this is like my last month in FTI, and I'll be passing in a month. So this is probably the last time I'm going to be doing all this. Iske baad main apne आगे की और बढ़ते चला जाऊंगा ये थोड़ा ऐसा लो एंगल लग रहा है क्या तो एंड लकीली आई मेट सम पीपल हु हैपन टू हैव वॉच्ड कपल ऑफ माय रिसोर्सेज बिफोर जॉइनिंग एफटीआई एंड दे हैव गॉट थ्रू एंड इट्स रियली अ गुड फीलिंग फॉर मी कि यू नो आई वाज क्या बोलते हैं एक पुश दिया मैंने किसको तो वो आ गया तो एक सैटिस्फैक्शन है बस आई एम जस्ट दैट पुश आई एम नो गुरु आई एम ऑल्सो अ स्टूडेंट लाइक ऑल ऑफ यू गाइस सो आई नो लाइक ऑल ऑफ यू आर फ्रॉम डिफरेंट बैकग्राउंड लाइक जॉब कर रहे होंगे स्टूडेंट्स होंगे सो आई थिंक दिस स्पेस इज already ek step hum log aage ho because I'm guessing all of you have applied for the exam like this year so you would be already one step ahead the biggest resistance pehla step mein hi hota hai to uske baad main dheere dheere we can start working on things and so I don't know how we can proceed with this I'll take up questions initially if you have specific to some department you can say that also and with any kind of like thoughts that you're having and we can address those things also so it could be anything mental support chahiye to udhar se bhi start kar sakte because everything is a mental game at the end of the day kuch जैसे इसने बोला एंग्जाइटी हो रहा है एडमिट कार्ड देख के वो सबको होता है मेरे को भी हुआ था और सबसे ज़्यादा एंग्जाइटी हुआ था मेरे को जब मैं एग्ज़ाम देने गया था और लोग ऐसे पन्ने पलट पलट के ऐसे देख रहे हैं एंड आई वाज लाइक यार ये तो एंड कंपटीशन तगड़ा रहता है इट्स नॉट ईजी टू गेट थ्रू सो यू हैव टू गिव योर बेस्ट शॉट and just focus on the smaller steps that you can take as it is abhi last moment hai so instead of like preparing something new whatever you've done already just build on that and go back to things and just abhi wo time aa gaya you just have like 5-6 days left to aisa naya cheeze research karne mat baitho aise hi jo bhi pehle se किया हुआ है उसी को वापस देखो थोड़ा आई थिंक इट्स टाइम टू ब्रश अप योर द फर्स्ट सेक्शन सब्जेक्टिव तो हो जाता है ऑब्जेक्टिव इज व्हाट यू नीड टू बी फोकसिंग ऑन राइट नाउ सो लाइक रीड न्यूज़पेपर्स व्हाटएवर एंड सम वेबसाइट्स गो थ्रू जस्ट ब्रश थ्रू द इम्पोर्टेंट इवेंट्स ऑफ लास्ट ईयर और उसके पहले ये सब सुहास्या हाय सुहास्या
Oh, hi. Goa or something. Can I ask a question right now? Yeah, tell me. Yeah, actually, I have some questions. I'm appearing for the cinematography course. Okay. So the point, the question was like, there are a lot of questions where we have to like give visual description, right? Like explain this in 10 visuals. Yeah. So what is your approach? Like, how would you draw something? Like, I'm worst at drawing. Mm-hmm. So like, what elements do you like, would you like get in like the lighting or whatever? You know, like, I am very skeptical on about those questions. Mm-hmm. So it's completely up to your imagination what comes to you. They are not going to be judging you on certain parameters ki ye terminology keyword isne use kiya hai to hi hoga. Visual, like just a light falling, how hard that harsh that light is falling, or what time of the day it is. Are there any like specific visuals like jo dikh raha hai samne? So it kind of has to come from your brain only. There are no specific parameters jisme hum log bol sakte hain ki idhar composition wise maine aise kiya hai. So don't be afraid to draw. Drawing tumhara judge nahi hone wala hai. You're a cinematographer. It's just the sense of, you know, making a frame. So it could be however filthy my DOP personally makes really bad drawings, but he's an excellent cinematographer. So wo nahi matter karta hai tumhara kaisa foregrounding, backgrounding, division kaise ho raha hai aur ek perspective kaise aa raha hai, ye sab cheezon ke bare mein zyada sochoge and you write things about that is enough. See, you are not expected to be masters of your thing. You need to have एक लर्निंग कर्व भी होना चाहिए. अगर तुम पढ़ के ही आ रहे हो वहां से तो फिर यहाँ पे आने का कुछ फायदा नहीं होगा. सो यू हैव टू बी जस्ट ऑन योर टोज टू बी टू वट एवर एक्सटेंट यू आर एंड देन जस्ट पिन पॉइंट दोज थिंग्स हाउ एवर बेस्ट पॉसिबल वे यू कैन. सो इज इट लाइक अ रिटन डिस्क्रिप्शन और यू जस्ट हैव टू ड्रॉ? नो, द प्रोबेबली द क्वेश्चन writing in 10 visuals, like it was in 2019 paper. Okay, so because there is 10 visuals also, there mm-hmm. also comes ki narrative bhi bana sakte ho tum usme na. Yeah. Like also a frame juxtaposed to next create some other story. Mm-hmm. So think about that way. Like creating the scene once, like for giving a scene, then 10 visuals about it and description of those visuals. Correct. अभी कैसे एक एक्सरसाइज होता है हमारा ऐसा 3 shot 6 shot 10 shot. 10 shot में कैसे मैं इस एक छोटा सा एक वन लाइनर को बता सकता हूँ. सो व्हाट विल बी द इमेजेस? मतलब आदमी आ रहा है गेट खोल के, वो कॉफी बना रहा है. अगर इतना सिंपल सा एक नरेटिव है अपना, तो व्हाट काइंड ऑफ फ्रेम्स विल यू बी सेटिंग अप फॉर दैट? That's what they're expecting. They're not getting into the nitty-gritties ki tumko kya kaise light karna hai, kya karna hai. So it's more of a organic way of going with things. No, also there are two ways to like draw. Either you can draw some 3D stuff, you can show perspective and depth, no? Either you can show lighting schematic, like make as a architectural sa plan, floor plan, and then you can tell mera ye light yahan se aa raha hai, ye light yahan se aa raha hai, like मुझे बोला कुछ कि इफ जितना स्पेस होता है, मतलब एक क्वेश्चन के लिए दिस 4 pages, सो यू हैव टू फिल लाइक ऑल 4 ऑफ देम और इट्स नॉट दैट गुड. सो व्हाट लाइक इज इट ओके टू नॉट फिल ऑल दोस और इट इज लाइक थोड़ा सा, आई एम सॉरी, कैन यू कम अगेन? आई डिडंट गेट दैट. मतलब अगर एक क्वेश्चन के लिए 4 pages दिए हैं, ओके, है ना, तो मतलब हाउ मेनी वर्ड्स डू यू हैव टू फिल? लाइक सारे पेजेस फिल होने चाहिए या फिर लाइक
ऐसा कुछ नहीं यार, मार्क्स के हिसाब से तुम कितना हैवी आंसर लिख रहे हो उतना काफी है. व्हाट इफ योर हैंडराइटिंग इज वेरी स्मॉल, यू कैन नॉट फिल 4 पेजेस, राइट? इफ यू आर जस्ट क्रिस्प इनफ वो काफी है. जस्ट ट्रस्ट योर मटेरियल, नॉट द लेंथ. कूल कूल, दैट्स इट, दैट्स इट. या एनीबॉडी एल्स? हाय धनेश. हाय. मैं तो लास्ट टाइम आल्सो आई टुक द एग्जाम एंड तो फर्स्ट पार्ट जो एमसीक्यू वाला होता है क्लियर्ड, एंड द सेकंड वाला जो रिटन होता है उसमें आई डिडंट क्लियर इट. तो हाँ, मतलब मेरा जो सवाल है वो ये था कि जैसे मैत्रेय ने पूछा कि तो एक पिक्चर दे दिया था हमको and you had to describe it with sound and picture. Okay. Right. And वो picture weird था, but I wrote what I could about it. So do we have to like make a story about it? Not necessarily. Just your thought process that they are looking for. पर एक story अगर बन जा रहा है तो it's also a bonus. That's what I thought. Yeah. हाँ, तो like I wrote a story, but हाँ, मतलब it wasn't that great a story. But हाँ, तो ये सवाल था मेरा कि क्या सिर्फ describe ही करना है या फिर एक structure बनना चाहिए उसका कि हाँ, मतलब ये picture ये कह रही है, मुझे क्या समझ आता है इस picture को देख के, तो उस हिसाब से मैं characters बना रहा हूँ वहाँ पे, उन जो भी लोग मुझे वहाँ दिख रहे हैं, और फिर मैं एक कहानी कह रहा हूँ. So this you had applied for direction? No, I had applied for editing. Editing? Yeah. अब तो तुम बह सकते हो यार, कुछ भी, मतलब whatever comes to your mind, just write it honestly. Because the picture questions that I had written bizarre answers that came to my mind. That क्योंकि ये सब तो on spot ही है. हाँ. तो just be innovative, creative, in whatever possible way and write it. ऐसा कुछ ये नहीं है. और एक और क्वेश्चन था कि दो बर्ड्स हैं, एक केज में है, एक बाहर है, एंड बोथ ऑफ देम आर बेस्ट फ्रेंड्स एंड एवरी मॉर्निंग दे मीट. सो दिस मॉर्निंग व्हाट आर दे टॉकिंग अबाउट, राइट इन लाइक राइट व्हाट दे टॉकिंग अबाउट, एंड इट्स लाइक तो अब वो सीन बताना है या फिर उनके डायलॉग्स भी, मतलब डायलॉग्स भी लिखने हैं, सीन डिस्क्रिप्शन देना है, चीज डिस्क्राइब करना है. मैं थोड़ा ऑफ पुट हो गया था इस चीज से कि लाइक व्हाई एम आई राइटिंग डायलॉग्स नाउ एंड बिटवीन टू वर्ड्स आई कुड माय माइंड कुड नॉट हैंडल दिस. देख, डायलॉग एज इन स्क्रिप्ट के फॉर्मेट में तो नहीं चाहिए, बट इफ यू कुड जस्ट राइट लाइक two lines about the conversation they could have, or उस दिन के बारे में जो conversation होगा उसका थोड़ा सा ऐसा देख के भी छोड़ दोगे, उतना भी काफी है. They are not going to expect you to write dialogues because editing is something that brings together all the forms together. So you need to have a wider perspective of things. You cannot just say कि मेरे को dialogue पे ये नहीं करना है, तो if you write it's a bonus. Acha, but so, basically what are they looking for? Basically like you have to describe whatever's happening, right? Yeah, the construction of the scene basically, what you think the scene would look like. So are they like sitting somewhere smoking, or are they just eating food and chilling? So you can just get innovative with what, are they just ranting about something, और नहीं तो मेरे को आज अच्छे से टट्टी नहीं हुआ, whatever conversation they have, just give a gist of it and how you want to treat it. You can get into the nitty-gritty of that. Like, do you want a comic part to come out, or do you want a very kind of emotion that needs to be coming out from that particular thing? So वैसा करके you can adjust. So they थोड़ा थोड़ा सब में दोगे ना तो फायदा है. मैं अगर डिटेल में घुस जाओगे कि मैं स्क्रिप्ट फॉर्मेट में लिखूंगा और एक स्क्रीन पे जैसा कड़क दिखेगा, तो दैट्स नॉट ऑफ, देन दे आर नॉट इवन एक्सपेक्टिंग दैट.
You need to be an amateur. You cannot be a professional and write this exam. Okay. So, okay. They also look for mostly tumhara personality dekhte hain in every answer that they do. What is one unique thing that you are bringing to the table? Because storytelling wahi hai na hamare liye sabke liye different hota hai. So what is that you can bring new or you know fresh thing out of yourself? So that's what they're looking for. Okay. Get quirky, get dirty, jo karna hai karo, but it has to be impressive. They're going to be checking so many papers. You want to stand out, usme wo dikhna chahiye, tumhara voice dikhna chahiye. Okay. That's what I feel. I guess I can take help of more people also. Let me see if I have some time around. Gaurav? Haan, bolna. Haan, come na. Arre, wait. Get Maan also. Maan nahi to Adeep ko le lete apun. Adeep is coming. Yeah, I just heard him coming. Should I go to your room? Aaja mere kamre mein aaja Arna. Wait. Hello. So we are floor mates, sorry. Hello. Who's speaking? Here I am. Hi, I am. Did you appear for the exam last year also? Yes. आपसे मेरी Instagram पे बात भी हुई है. Yeah. कैसे चल रहा है? Tell me. It's going good. Last year से तो काफी better है. मतलब last year तो ऐसा mock दिया था आपको बताया था. Yeah. तो इस बार question था एक मतलब पहले paper में repeat हुआ है कि acting performances analyze करनी है. तो एक movie उठा ली उसपे acting performance हमको जो भी अपनी तरफ से कर सकते थे कर दिया. अभी उसमें ये रहता है कि जो एक्टिंग परफॉर्मेंस है नॉट उसके बारे में बात मतलब कैरेक्टर ब्रेकडाउन भी उसमें आ जाता है कैरेक्टर का. तो प्रॉब्लम ये हो रही है कि जैसे फर्स्ट हाफ में या जो कैरेक्टर का बिल्डअप है ठीक है वो जो बिलीवेबल एक कैरेक्टर बनाया है किसी ने भी वो मेरी जो हम कैरेक्टर ब्रेकडाउन कर रहे हैं उसमें एक्टर की परफॉर्मेंस फॉलो नहीं कर रही है. तो व्हाट डू आई डू इन दैट केस मतलब हम उसके हिसाब से अपना कैरेक्टर ब्रेकडाउन चेंज कर दें या मतलब उसमें कंटिन्यू करते रहें? क्या मेरे को प्रॉब्लम नहीं समझ में आया. सॉरी आई एम प्लीज सॉरी. नहीं फॉर एग्जांपल अगर एक कोई कैरेक्टर है वो थोड़ा मतलब सबमिसिव है ही इज नॉट फिजिकली दैट गुड कि वो दूसरे कैरेक्टर अबे वो परफॉर्मेंस एनालिसिस डिड यू चेक मोहित वीडियो दैट आई पोस्ट आई सॉ दैट यस्टरडे या हेलो मोहित भाई. So what is I'm really sorry hello darwaza kholne bula liya. Ha aap batao. No to hum ye keh rahe the ki jaise koi character hai usko shuruaat ke half mein thoda submissive dikhaya matlab is not able to speak up against something hai na to wo mera character ka arc chal raha hai but at the end something happens ki wo मतलब बोलने लगता है बट इट्स नॉट अ मेजर इवेंट कि उसी पर्सनैलिटी टर्न अराउंड हो जाए लेकिन एक्टर ने वैसे ही प्ले करा है. फॉर एग्जांपल इफ आई एम स्पीकिंग टू यू वी आर इन अ कॉन्फ्लिक्ट और सीनियर टू मी तो आई विल नॉट डायरेक्टली लुक यू इनटू द आईज एंड स्पीक राइट आई विल लुक समवेयर एल्स एंड ऐसे ऐसे करेंगे. तो इट हैपेंस थ्रू द फर्स्ट हाफ लेकिन आखिरी में विदाउट एनीथिंग चेंजिंग वो आंखों में देख के बात करने लगता है. इट चेंजेस द कैरेक्टर आर्क विदाउट एनी सब्सटेंशियल रीजन ऑफ व्हाई इट हैपेंस. तो हम क्या अपना कैरेक्टर ब्रेकडाउन उसके हिसाब से चेंज कर दें कि नहीं कैरेक्टर में पहले से ये चीज थी या मतलब उसको वैसे ही रखें और एक्टर की परफॉर्मेंस को हल्का सा क्रिटिसाइज कर दें कि ये कैरेक्टर आर्क एकदम से चेंज कर दी. व्हाट डू आई डू अबाउट इट? मतलब मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर उस मोमेंट में तुम्हें जस्टिफाइड है कि उसने जो भी अगर हल्का सा चेंज किया उस लास्ट में अगर किया पहले नहीं किया लास्ट में किया पर वो जस्टिफाइड है वहाँ उसने क्यों किया तुम्हें वो अटक नहीं रहा है तो वो तो कैरेक्टर तो मतलब ऐसा हमारा भी तो चेंज होता है. मतलब मैं आया था तब अभी दो मिनट बात करने के बाद तेरे से कुछ हुआ पर इसका मतलब ये नहीं जो मैं शुरू में आया उसमें और अभी में चेंज हुआ है. कॉन्फ्लिक्ट शुरुआत से थे ठीक है
कॉन्फ्लिक्ट शुरुआत से थे बट एट द एंड ओनली द थिंग चेंजेस. तो सर वो कोई पर्टिकुलर अगर ऐसा तेरे पास एग्जांपल या है जिसकी तू बात कर रहा है तो शायद अपन क्लियर बात कर पाएंगे, क्योंकि मतलब ऐसी है कि मतलब अगर कोई फिक्स चीज के साथ फिक्स कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ शुरू हुआ है, मान ले वो सबमिसिव है या जो तू भी कह रहा है, लेकिन बाद में कुछ ऐसी चीजें हुई हैं जिस वजह से उसने उस मोमेंट में ऐसा रिएक्ट किया, हो सकता है उसके अंदर कहीं दबा हो वो चीज जो तुझे सिर्फ एक मोमेंट पे देखा, तो वो भी उसके कैरेक्टर का हिस्सा ही है. तो वो क्रिटिसाइज तू अपना पॉइंट लिख सकता है, मतलब क्रिटिसाइज का मतलब मेरे लिए तो वो है कि जरूरी नहीं है कि हर चीज गलत ही है, हर चीज सही है. तेरे को लग सकता है कि नहीं मुझे तो अटका उसका, वो मुझे लग सकता है मुझे नहीं अटका. सो दैट इज अस सीइंग अ सेम कैरेक्टर इन टू डिफरेंट वेज. तो वो तेरा एनालिसिस है, वो मेरा एनालिसिस है. तो तू हो मतलब मुझे तो वो लगता है कि तेरा और मेरा एनालिसिस भी अलग हो सकता है. ऑन मेजर स्केल हम हो सकते कह सकते कि वो हाँ ओवरऑल समझ रहा, पर एक मोमेंट पे ऐसा लगा मुझे नहीं लगा तुझे लगा, तो वो तेरा एनालिसिस और वो तेरा होना भी चाहिए. इज व्हाट आई फील. मतलब हर पेपर में तूने क्या देखा उस कैरेक्टर है, तुझे अगर वो ऑब्जर्व भी कर पाया, शायद मैं वो कर ही नहीं पाया कि उसने इतना मोमेंट दिया भी. तो विच इज योर टेक ऑन द कैरेक्टर. सो आई थिंक यू शुड राइट इफ यू थिंक वो है तेरे लिए जस्टिफाइड या जो भी तुझे समझ आ रहा है उसके लिए. ऑलराइट. और बस एक और छोटा क्वेश्चन था कि इसमें मतलब एक्टर की परफॉर्मेंस जो अच्छी कमेंट करना तो इजी है, कुछ क्वेश्चन आते हैं कि क्रिटिसाइज करो या ओवर परफॉर्मेंस, तो डू आई टेक दैट, उसकी बात नहीं होती जनरली उसमें, मतलब बेकार कहने को दो लाइन में बेकार कहकर खत्म कर देते हैं, तो उस पे एक्स्ट्रा क्या लिख सकते हैं? एक्स्ट्रा तो यार मतलब एक्स्ट्रा ऐसे लिखने को नहीं है, मतलब कुछ परफॉर्मेंसेस ओवररेटेड तुझे क्यों लगी? तू दो लाइन में बेकार कह सकता है अपन, बट तुझे जेन्युइनली अगर लगेगा ओवररेटेड है तो ही तू लिखेगा. तो वो है कि रीजंस तो तेरे को खुद को ढूंढने होंगे. मैं ऐसे कोई पॉइंटर्स नहीं बता सकता इन पॉइंट पे कोई भी परफॉर्मेंस ओवर लग सकती है या ओवररेटेड हो सकती है, मतलब वो बहुत पर्सनल होगा मुझे लगता है. ऑन द टॉप ऑफ योर हेड आपके लिए कौन सी परफॉर्मेंस ओवररेटेड थी? यार ये सवाल मैंने तो छोड़ा था, मुझे याद है बहुत ऑनेस्टली, क्योंकि मैं 18 का मैंने दिया था वो पेपर और बड़ा मेरा नहीं निकला था मुझे पता है. तो क्योंकि ऐसा ही बोल रहा है तू, ये ऐसे किसी को ओवर करना, क्योंकि इतनी परफॉर्मेंस मैंने ढंग से उस समय देखी नहीं थी किसी की. नहीं बट स्टिल नाउ नाउ आपका काफी एक आप काफी सीख चुके हैं, तो आप बताएं अगर सीख गए क्या वही वही अगर ऐसे देख क्या है ना कि तेरा वॉइस दिखना चाहिए बस. अरे बहुत अच्छा है, ये गलत है तो गलत क्यों है वो बताने लायक होना चाहिए बस. सो योर वॉइस इज ओनली गोइंग टू मैटर. वो स्ट्रांगली बता दे, अगर पसंद नहीं है तो पसंद नहीं है करके लिखने. I have written about filmmakers who I didn't like very honestly. कि क्यों नहीं हो रहा है, कैसे नहीं हो रहा है, तो that's okay. वो आगे कुछ नहीं करता. और मुझे लगता है कि किसी भी परफॉर्मेंस को ओवररेटेड बोलने के लिए पहले तो ये मानना पड़ेगा कि जो सब लोग कह रहे हैं उसकी परफॉर्मेंस अच्छी है, मुझे भी वो परफॉर्मेंस किसी लगती है. मतलब मेरे को ऐसे लगता है कि मेरी पर्सनली बच्चन साहब की बहुत परफॉर्मेंसेस बहुत अच्छी भी है, पर कुछ परफॉर्मेंसेस ऐसी है जो लोगों को बहुत सही लगता है कि यार क्या काम है, क्या ये गजब ये वो, पर मुझे लगता है कि उसमें वो ऑनेस्टी या चीज़ें नहीं दिख रही मुझे, जो मैं आज स्टूडेंट देखना चाहता हूँ, आज ऑडियंस देखना चाहता हूँ किसी परफॉर्मेंस में. तो बच्चन साहब की कोई भी परफॉर्मेंस अगर मुझे लगा, तो मतलब मैं अगर एक फिल्म अभी नहीं आ रही थी, पर मुझे आया कि पीकू में जैसे उनका था, मुझे लगा वो ओवर टॉप था. मतलब जो उन्होंने प्ले किया था ओल्ड मैन, बंगाली ओल्ड मैन, मुझे लगा बहुत ओवर था. लोग ने अच्छा भी लगा कि यार सही क्या निकाल दिया बच्चन साहब ने इस उम्र में ये, पर मुझे नहीं लगता कि वो अच्छा परफॉर्मेंस था. तो वो क्यों था, उसके रीजन फिर बहुत सारे तेरे अपने मेरे अपने वो है. हेलो भैया. हेलो. थैंक यू भाई. थैंक यू. आई एम फॉर देना. हेलो धनुष भैया.
as you just have. हेलो राजू बोल रहे क्या? यस यस हाँ भैया, मेरा मेरा एक क्वेश्चन था धनेश भैया, मोहित भैया, आप दोनों से कि मैं डायरेक्शन और स्क्रीन प्ले का वो पेपर दूंगा, तो मेरा क्वेश्चन था कि एज ए डायरेक्टर हम फिल्म को कैसे एनालाइज कर सकते हैं। देखिए सब लोग अपने अपने वे में उसको देखेंगे, बट मतलब रीड कैसे कर सकते हैं, जैसे फिल्म का एनालिसिस फिल्म को देख के, या फिर किसी डायरेक्टर के ऊपर क्रिटिकल एनालिसिस देना है, तो मतलब उसका कौन सा पॉइंट, अगर आप कोई एक सीन को लेके अगर आप एक बताते डिस्क्राइब करते या कुछ बता पाते अपने वे में, या आप कैसे जैसे देखते हैं किसी मूवी का किसी कोई सा सीन। फिल्म एनालिसिस तो यार बहुत लंबा जैसे उसका टेक्निकल देखना है, या फिर जैसे कोई कैरेक्टर कुछ कर रहा है उसका साइकोलॉजी या एस्थेटिक पॉइंट ऑफ व्यू की, अच्छा यहाँ पे मतलब क्या यूज किया गया जो मुझे अच्छा लगा, जैसे एडिटिंग या सिनेमेटोग्राफी या साउंड या क्या। डायरेक्शन में सब कुछ आता है यार, सब कुछ देखना पड़ेगा तुमको। आई थिंक व्हेन लाइक आई एम नॉट अ डायरेक्शन स्टूडेंट, आई डोंट नो एग्जैक्टली व्हाट इन ओरिएंटेशन व्हाट टू लुक फॉर, बट आई कैन टेल यू समथिंग। When you're analyzing a film, I think you should talk about what the director wants to do with the film, like how, what is his politics most majorly, and of course you should talk about the technicalities, how he is framing, how he is editing the film, what is bringing to the, how the editing pattern, what is it bringing to the table, and you should talk about the technicalities of it also. And also about the content of the film, like its film is form and content. So form, I think it's two. Sorry. So if I talk about what the film is talking about and what the director wants to tell through the film, because that's very important, more than the technicalities of a film. But of course, I think when analyzing a film, you should talk about the technicalities also, if you think is what talking about, because you are a director also, you are getting things done, sab kuch tere haath se hone wala hai, you are the captain of the ship, so you need to know about every department. Ki mere ko ek scene mein kuch sound chahiye to wo sound kaise dal ke kaise usko treat karna hai uske bare mein likhna aana chahiye tumko, aur kuch edit mein pattern change karna hai, kuch montage ka references ke hisab se tu soch raha hai jab like as you're writing a film analysis, so whatever pattern you liked, a particular scene that you like, why did you like, to wo kaise tumko acha lag raha hai ya nahi acha lag raha hai, kyun wo certain emotion aa raha hai nahi aa raha hai, tum kya sochte ho, sab kuch ke bare mein likhna padega, actor performances ke bare mein zarur likhna padega, narrative arc hai sabka, uska kaise kahani kaise aage badh raha hai, kahan pe bore ho ja raha hai aadmi, ye sara cheez, this direction is the biggest umbrella, to tumko sab kuch ke bare mein thoda likhte jana, and I think it's also very important write about what the direction intends to, I mean through his film, so I think it's very important why, to write why about why made the film, and what is his politics, I mean I'm not talking about politics of like world politics or for Indian politics, it's like the politics of the director, I mean suppose he's making a film which talks with the gender politics, suppose, or maybe whatever politics he has, maybe with the politics of feminism, or what is his stance, what is his stand. I think that's very important when you analyze a film. Or nahi aa raha stand to wo bhi likhne ka, nahi aa raha stand iska aadmi ka dimag hi nahi hai ki itna soch paya karke likhe. yeah और ये भी है भैया कि वो पूछते हैं कि फेवरेट डायरेक्टर, तो मैं सच बताऊं तो जैसे मैं अगर सत्यजीत रे का फिल्म देखता हूं तो वो बहुत अच्छे लगते हैं, फिर अकीरा कुरोसावा उनका भी वो भी बहुत अच्छे लगते हैं, फिर मैं मतलब जो भी अच्छा फिल्म मेकर तो वो अपना 100% ही देता है, या अपने लाइफ का जो एब्जॉर्ब और ऑब्जर्व किया उसको देता है, तो मुझे वो सभी अच्छे लगते हैं और सबका कुछ ना कुछ अच्छा लगता है, तो फेवरेट डायरेक्टर जैसा तो मेरा अभी तक ऐसा कुछ ईमानदारी से बोलूं तो ऐसा कुछ नहीं है, जो देख रहा हूँ अच्छा पांच ऊपर का टॉप 5-10 वो सब अच्छे ही हैं, तो फेवरेट तो मेरे मतलब ऐसा कुछ एक को अगर बोले तो मैं झूठ ही लिखूंगा, ईमानदारी से तो मैं बोलूं तो मेरे को 5-10 ऐसे अच्छा लग गया,
पांच दस तो लिखना ही लाइन कि मुझे पांच दस अच्छे लगते हैं, बट अब आपने बोला एक के बारे में तो मैं किसी एक के बारे में आपको लिख के बता देता हूँ। तो तुमने हमको बोला ना वो ही बोलना है कि मुझे सही लगते हैं, आप एक पे आ ही नहीं सकते, मैं किसी एक को नहीं चूज कर सकता। मैंने देखा मुझे पसंद है तीन चार लोग, मैं एक को नहीं चूज कर सकता, पर आपने बोला एक तो मैं लिखता हूँ एक के बारे में जो मुझे अभी अभी क्या है कि रिसेंटली मतलब पेपर का पैटर्न चेंज हो गया है, अभी जैसे कि मतलब ऑब्जेक्टिव को दो हिस्से में डिवाइड किया गया है, एक डोमेन स्पेसिफिक है जिसमें मतलब आप जो जो भी जिस फील्ड में भर रहे हैं तो उससे स्पेसिफिक क्वेश्चंस होंगे। तो मैं मतलब पहले भी था डोमेन स्पेसिफिक एक सेक्शन रहता है, मतलब ऑब्जेक्टिव में दो पार्ट्स है, एक जनरल एप्टीट्यूड है जो सबका कॉमन रहता है और एक तेरे डिपार्टमेंट का सेट का, करेक्ट? तो हाँ हाँ यस सर। तो मोहित भाई यही पूछना था कि मतलब डोमेन स्पेसिफिक में मतलब ऐसे क्या मतलब स्पेसिफिक एक्टिंग से रिलेटेड, मतलब सारे क्वेश्चंस एक्टिंग से रिलेटेड होंगे वो 30 मार्क्स के, तो उससे हम क्या उसमें क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, मतलब एक्टिंग से रिलेटेड मतलब स्पेसिफिक कुछ टेक्निकल अगर बता सकते हो एक्टिंग से रिलेटेड। यार क्वाइट ऑनेस्टली तो मैंने खुद ने भी ये नहीं देखा मतलब कि इतना स्पेसिफिक वाला मतलब एक्टिंग से रिलेटेड क्या है, पर एक्टिंग से रिलेटेड मे बी वो मेरे को भी पेपर मैंने देखे नहीं अभी वापस जो लास्ट दो हुए हैं 20 और 21 वाला, तो मुझे नहीं पता कि वो एक्टिंग से रिलेटेड क्या पूछ रहे हैं, मैं तेको हवा में ही बताऊंगा। लेकिन मेरे को मेरे में याद है तो एक्टर्स का पूछा था, अवार्डीज पूछा था, फिल्म का पूछ सकते हैं, फर्स्ट फिल्म पूछ सकते हैं या तो या कुछ और वो मल्टीपल सेलेक्टिव है, वो मतलब मल्टीपल सेलेक्टिव है मतलब एमसीक्यू वाले। अच्छा मल्टीपल एमसीक्यू नहीं एमएसक्यू है, एमएसक्यू है। हां हां सेलेक्टिव है मतलब या तो एक भी सही, एक सही हो सकता है या चारों सही हो सकता है, चारों सही हो सकता है। और दूसरा एक और सवाल दिया है मतलब कि नेगेटिव मार्किंग भी इस बार जोड़ा गया है, पिछले साल भी जोड़ा गया, इस साल भी जोड़ा गया है, गलत कर रहे हैं। थोड़ा ट्रिकी लास्ट कर हम तो लास्ट मार के आ गए। हां लास्ट ईयर भी था नेगेटिव मार्किंग। हां लास्ट ईयर में भी नेगेटिव मार्किंग था, तो नेगेटिव हां लास्ट ईयर था, उस नेगेटिव मार्किंग से बचने के लिए कुछ कुछ मतलब है ऐसा यार उसमें? तो फिर वही है कि जैसे अपन मतलब इंजीनियरिंग आईआईटी के टाइम पे करते थे अपन, मतलब मोस्टली लोग हैं जो के वो करते थे कि जो पता है फिर उसी को पक्का करो, नहीं तो मत करो। नेगेटिव में जाने से तो बेटर है कि जो श्योर श्योर हो आप उन्हीं पे जाओ, नहीं कर सकते आप ऐसे रैंडम मतलब कुछ भी नहीं कर सकते उसमें, एक 20% रिस्क ले सकते हैं। हाँ मतलब वो इस पे कि तूने अब ये कैलकुलेट कर दिया है कि मेरे 50 में से मुझे पता है 30 तो मैंने 110% किया है और 25 चाहिए, तो मैं 2-3 मार के देख लेता हूँ, गलत हो गए तो भी 27 तक रहूंगा। वो अपना जुगाड़ बनियागिरी जो भी है लगाओ, बुद्धि लगाओ अपनी, क्या करना है मतलब ये मेरे को नहीं पता, ये करो नहीं करो वो तो अपना गेम है सबका। Thanks, Mr. Danish bhai, I have a question. Hi, Rajiv. Yeah, my question is very specific to direction and screenplay department. While you're writing the exam and when you're in the subjective part, when they ask you a question like write a conversation or write a scene, in what format do we have to specifically write in? Is it direct professional screenplay format or should it be more like in a novel space or something? मैंने भी when we had to write something, I remember ऐसा सीन डिस्क्रिप्शन ऐसे ही लिखा था मैंने, सो इट्स बेटर इफ यू दे वांट चेक लाइक फॉर्मेट, तूने इंटीरियर एक्सटीरियर डॉट कहाँ लगाया है उतना नहीं देखेंगे, बट इफ इट्स ना ऑर्गेनाइज, इट्स ऑल अबाउट प्रेजेंटेशन, हाउएवर यू प्रेजेंट द बेटर यू प्रेजेंट, क्लैरिटी ऑफ थॉट, राइट? या बट इफ दे आर आस्किंग व्हाट यू विल राइट अ सीन, देन आई थिंक दे शुड राइट इन अ सीन फॉर्मेट। या इफ दे आर आस्किंग फॉर अ सीन यू शुड डेफिनेटली राइट अ जगह अपना लिमिटेड रहता है तो यू हैव टू प्लान अकॉर्डिंग टू दैट।
Right. And also another question related to the objective part. When I personally DM to many of the seniors that I know on Instagram, the one common advice was to go through newspapers. Also, you've mentioned that in your previous video, right? Go through newspapers and all that stuff. Correct. But since the topics that they cover in the paper are in such variety of spectrum, I don't think only reading newspapers will help, right? So what did you guys personally, what route did you guys take to, you know, track the objective part? I think I went through, apart from reading newspapers, two important events were in the past year or even up to a decade, I guess. Also, I was also preparing for CAT and GRE and stuff like that. So that preparation was more extensive for me than preparing for FDI. Right. So that helped me a lot. So I wasn't particularly preparing for the objective part of FDI. I was just preparing for the subjective part. Also, we didn't have negative margin. It was not a very, difficult to be answered questions. Also, obviously, वहाँ पे boom एकदम bounce. Question from this company. Yeah, that's also been happening, that I've heard there are banks from which they are picking up the questions. So वो तो आता ही है, बार एक मैं जो इंडिया बिग्स की साइड उस पे भी मेरे को एक बार मतलब एक किसी 17-18 में मिला था. तो इधर ऐसा आईआईटी लेवल के प्रोफेसर बैठ के नहीं बना रहे हैं पेपर. विद ड्यू रिस्पेक्ट, कोई देख रहा होगा तो हमारे But it's more about being confident. Also, Baira, I'm dying to watch your prep talk video on direction and screenplay department, if that is a possibility, because there seems to be a lot of uncertainty around direction and screenplay department, you know, because all the other departments are quite technical. You have a clear route to take. But direction and screenplay is extremely creative process, right? Yeah. So there's a lot of more direction students here, like direction queries all or hang. Yes. All, acting queries are there. Just call my neighbor and check if he's available. Hello. Adeep, are you free? चलो डायरेक्शन. मोहित भैया वो साइट का क्या नाम था जो आपने बोला, इंडिया बिट्स? क्या है इंडिया बिट्स? वो मैंने ऐसे ही चेक की थी, तो है वैसा वो कुछ नहीं, इंडिया बिट्स करके कुछ थी. मतलब वो उस पे वही ऑब्जेक्टिव और ये सब सवाल होते हैं, तो जैसे ये कुछ बैंक से उठाते हैं तो वो भी एक तरह का वही है, चेक कर सकता है. मतलब मैंने किया था चेक उस पे. इंडिया बिग्स. मोहित भैया. इंडिया बिग्स. हां मोहित भैया. मोहित भाई और कोई नाम पता है क्या आपको इंडिया बिग्स के अलावा? नहीं यार, मेरे को यही पता है, वो उस समय मैंने देखा था बस एक ही पता है बाबा. ठीक थैंक यू भाई. मोहित भैया ठीक है, एक सवाल था, पूछो प्लीज. हां मैं एक्चुअली पूछ रहा था कि जो प्रोसेस है ओरिएंटेशन और इंटरव्यू का एग्जाम्स के बाद, वो कितना डिफिकल्ट है? वो कितना डिफिकल्ट है? हाँ वो तो मतलब डिफिकल्ट तो ऐसा कुछ नहीं है. मजा आएगा. सही में जेन्युइनली मजा आएगा. रिटन मेरे को लगता है सबसे मतलब थोड़ा सा अजीब सा पेपर है, रिटन में पता नहीं चलता ये वो. उसके बाद में तो आप जो हो वो हो उनके सामने, हो आपकी जो भी कैपेबिलिटी है वो उनके सामने, और ऑनेस्टली जो भी आप कॉन्फिडेंटली कर सकते हो वो कर दो बेफिक्र. पर अगर आप प्रैक्टिस में हो तो बहुत अच्छा है, आपका बॉडी खुला होता है, आप परफॉर्म कर पाते हो, आप फ्रीली रिलैक्स होके बता पाते हो कि क्या आता है क्या नहीं आता है. तो मुझे लगता है कि वो तो है, उसका अपना प्रोसेस है, काफी चीजें. तो जैसे मैं थिएटर कर रहा हूं तो ये मेरे लिए बेनिफिशियल रहेगा? हां हमेशा रहेगा. मतलब ऐसे बेनिफिशियल नहीं रहेगा कि वो पूछे और तू बताए तो उन्हें कुछ बेटर तेरे में लगेगा, बट तू परफॉर्म करता है
उस हिसाब से बस वो है इंडिविजुअली मतलब कैपेबिलिटी के हिसाब से जैसे भी तू अपना जो दिखाता है कि भाई तेरा थिएटर तेरी प्रैक्टिस काम आएगी तू अच्छे से कर पाएगा ऑडिशन देना है मतलब प्रैक्टिस में वो वाली चीज है और बस यही चीज पूछनी थी कि अब पता है कि हम अब पता क्या ऑडिशन ऑनलाइन कर दिए तो उसका उसका पूछ रहा था कि ऑडिशन ऑफलाइन बेटर रहता है या ऑनलाइन यार मतलब मुझे तो पर्सनली ऑफलाइन ही अच्छा लगता है बट जो भी है अब क्या बोले मुझे तो ऑफलाइन ही समझ आता है कि तब सारी एनर्जीज में आमने सामने बैठ के छोटी छोटी एग्जैक्टली फेस टू फेस होता ना तो वो सही रहता मेरे ख्याल से बट दिस बट ओरिएंटेशन अभी मेरे ख्याल से कंसेक्यूटिव ऑनलाइन ही है सारे ओरिएंटेशन ऑफलाइन होगा आई थिंक ओनली द सेकंड राउंड जिसमें ऑडिशन वो मंगाते हैं तुमसे मोनोलॉग वो है नहीं हां ओरिएंटेशन ओरिएंटेशन दे आर डूइंग ऑफलाइन यार ओनली फॉर एक्टिंग एक्टिंग ओरिएंटेशन आई थिंक कैंपस में है कैंपस में एक्टिंग का तो ओनली फॉर एक्टिंग ओनली इट इज फॉर ऑल टेक्निकल कोर्सेज इट इज ऑनलाइन मैं एक्टिंग का मुझे पता है Yeah, okay, okay. Thank you, brother. Thank you very much. But let me introduce him. Adeep is my neighbor, first of all. And he's injured from a football match yes, that he played. Let's pray for him one like for us. So, today people are not available because today football matches are going to play. So, there are some students who are interested in direction. They have some questions. Can you please address the editors? ऐसा कुछ नहीं है इट इज हाउ यू वॉन्ट टू राइट इट इट्स नॉट लाइक दे आर चेकिंग यू फॉर लाइक योर टेक्निकल स्किल्स इट इज जस्ट How much ever, whatever is in your brain, jitna translate ho sakta hai, in whatever form possible, wo put it there. Because the people who are checking are also the faculty over here. And I mean, they're not the best people in the world, but they're not the worst people either. So, unke hisab se, you can write anything, as long as it is translating what is in your brain. It's in both Hindi and English, so you can write in either Hindi or English. Typically other regional languages are not there but likho jo likhna hai likho achhi tarah se likhna hai acche swabhav se likho at the end of the presentation hi hai yaar so make it very impressive also bhaiya from a faculty perspective when you are appearing for a department like direction and screenplay those two are entirely two different departments right so what is the faculty the same department I mean yeah but from a technical standpoint since screenplay format is different from direction right screenplay is a skill and direction is judgment so what are the faculty looking in a person for a screenplay writer and for a director like what I can't tell you about the screenplay writing department which is a 2-year course and the direction department is a 3-year course yeah. screenplay is recently a 2-year course So direction mein it is both are combined we have classes for both screenplay and for direction as far as what they are looking for they are not looking for anything in particular it's jaise how can you say it if you are traveling on a train and you look outside and suddenly you see something nice that is how it in my mind is checked it is just ki whatever is striking And it doesn't mean striking in the most flashy way. That is also not what I'm saying. It is just striking in some sort of sense. Like some days you wake up and the sun is really nice and the birds sound a little different. That is also striking. And some other way you can see something magnificent, like, I don't know, some unicorn. Yeah, a unicorn has appeared outside your door. So it could be either way or any other way. There can be so many different kinds of ways that something is striking. It is really anything. Right. And also, Bhaiya, when you mentioned that the faculty is not too smart or not too dumb either, if they're trying too hard to get into the campus, how smart is too smart for the faculty, for the evaluators? And if you're trying too hard, does it come across as you're trying to be pretentious or something?
हाँ ऑब्वियसली वो तो किसी को भी दिख जाएगा ना, इट्स नॉट लाइक यू आर द ओनली इंटेलिजेंट पर्सन इन द वर्ल्ड. वो तो यू डू एनीथिंग एनीबडी एनीबडी विल बी एबल टू टेल. एंड इट्स नॉट लाइक दिस इज द फर्स्ट टाइम दे आर राइडिंग दिस रोडियो. वो बहुत बार कर चुके हैं, उनको मालूम है. वो भी मोस्टली स्टूडेंट ही थे यहाँ पे, उनको भी मालूम है क्या सोच के लोग आते हैं यहाँ पे. So it's not a new news, and they've seen all kinds of people apply, and all kinds of people have studied over here also, although the diversity is lessening. But still, you can you just be true to whatever is in your head and move forward, and the rest of it is not in your hand also. But if you have a bad day on one of those days, then it's just your bad luck. You don't hold it against ki meko kuch nahi aata, aisi cheez nahi. Just if you have a good few days, you have nice, like your food, the food over here is suiting you, the weather is nice, then you will have a good time. So the advice is being the most personal, the most creative. Yeah, as much as you can. Hello. Hi, sir. There is two questions. So first one is that it was asked that in 10 shots of sound and images, you need to explain means the narrative or the theme they are going means that is given. So in 10 shots, so means specifically what is wanted in that 10 shots means is there should be a narrative, some sort of thing, or means through the way of framing the shot, like close-ups and then long shot, or means what should I specifically write, means what they want in that particular answer. Okay, what is your other question also? And the other that? Question is that means if they ask that there is a space like an apartment, and without giving the characters in the space, only showing the means belongings of them, means explain how they are, what are their characteristics, means are they means messy or means tip top fine, means like that. Nahin, jaise second wale ka answer is quite simple. Jaise you can see all of us and you can see the wall behind etc. And usi se tumhare dimag mein kuch image to bani raha hai na, hum kaise log hai. Similarly other people ka photos dekho tum yahan pe jis ka video on hai, उसी से कुछ तो इमेज बन रहा है ना. नॉट जस्ट अबाउट हाउ दे आर बट व्हाट बैकग्राउंड दे हैव चोजन, व्हाट इज इन द बैकग्राउंड एटसेट्रा एटसेट्रा. सो यू कैन थिंक ऑफ दिस डिस्क्रिप्शन ऑफ अ पर्सन थ्रू देयर पर्सनल स्पेस लाइक समथिंग लाइक दैट. कि इट इज जस्ट मतलब इट इज सम पार्ट ऑफ द आइडेंटिटी नो. लाइक दिस इज धानेश'स रूम, धानेश हैज डिसाइडेड टू राइट दिस स्टफ इन हिज रूम और पुट अप दिस स्टफ इन अदर थिंग्स व्हिच यू कांट सी. But if he wasn't present in this room and you entered, you'd immediately have an idea of how he is. That is just how matlab, all of our perception works. And as for the first thing, which is 10 shots of 10 image or sound things, that also you just relate to your personal way of looking or hearing. It's not specifically ki usi 10 shot ka ek film banane ke liye bolenge. It is how you describe something. Like if you, what would be a good example? Like if hamare mein one thing was during orientation, they had said do a 3-shot exercise of where one of the themes was a hot summer day. So you figure out 3 shots where this what you feel about a hot summer day comes across. So you could have something like Nimu Pani, which is nice on a hot summer day. You can have something like a cold shower, or you can have somebody sweating and walking in the sun, or you can have the smell of sweat, or you can have the sound of like a lot of construction and dust. So all those things come together as one thing. Now, if you want, you can choose to make it into a narrative, which is generally how we think of things. Or if you don't want and you want to make it more abstract, that's also possible. So it's not that you have to do it in any one way. You just think of, break down a situation into image and sound and try to put it together as best as you can.
थैंक यू आई होप आई हैव बीन हेल्पफुल या यस इट वाज हेल्पफुल या हेलो भैया हाउ डू यू रीड अ फिल्म हाउ डू यू एनालाइज अ फिल्म कैन यू एक्सप्लेन विद अ सीन सम रेफरेंस अरे ये तो बहुत वो फिल्म स्टडीज वाला क्वेश्चन पूछ लिया भाई तू देख तूने तू फिल्म देखता है उसके बाद तेरे को कुछ फीलिंग होता है तो फिल्म अच्छा था नहीं फीलिंग होता है तो फिल्म नहीं अच्छा था फीलिंग में खुशी मिलती है तो यू कैन थिंक अबाउट कि क्यों खुशी मिली है दुख मिला है तो यू कैन थिंक अबाउट इट्स नॉट ऐसा यूनिवर्सल तो नहीं है ना कि हर फिल्म हर सब आदमी को अच्छा लगेगा सब सब लोगों को अच्छा लगेगा It's not these are not easy answers or easy questions to ask also. ऐसा भी होता है as a director हम कैसे analyze कर सकते हैं कैसे देख सकते हैं वही मतलब ठीक है normally तो जो non फिल्मी background के लोग हैं वो भी देखते हैं वो भी बोल देंगे कि हाँ ये अच्छा लगा ये अच्छा नहीं लगा ये इसमें स्टोरी अच्छा था और ये अच्छा था तो एज ए डायरेक्टर हम कैसे एनालाइज कर सकते हैं एक तो ये चीज है कि अभी नॉन फिल्म और फिल्म लोगों में इतना ज्यादा अंतर नहीं है मेरे ख्याल से बहुत लोग बहुत चीजें देखते हैं बहुत लोग बहुत चीजें बनाते हैं बहुत चीजें YouTube पे भी ऐसी चीजें हैं जो एकदम हाई लेवल की वाले नहीं कर पाते जो फिल्म वाले नहीं कर पाते जो हमारे इंस्टीट्यूट वाले वो बहुत चीजें हैं जो यूट्यूब वाले नहीं कर पाते जो हमारे वाले कर पाते हैं पर ऐसी ऐसा बात नहीं है कि हम जो बनाते हैं इज बेटर देन द यूट्यूब थिंग्स और द यूट्यूब थिंग्स आर बेटर देन आवर थिंग्स तो इन दैट वे यू हैव ऑलरेडी वॉट एवर अंडरस्टैंडिंग एंड मे बी इफ यू से कि मेरे को नहीं आता ये तो यू कैन थिंक ऑफ इट कि नेक्स्ट थ्री इयर्स और वन ईयर वॉट एवर यू आर थिंकिंग ऑफ अप्लाइंग यू कैन लर्न इट इट्स नॉट कि यू हैव टू नो इट बिफोर कमिंग हियर बिकॉज फिर क्या ही फायदा हो यहाँ पे आने का You can आराम से take your time. ऐसा मैं कुछ बोल दूंगा और तुम्हें आ जाएगा वो तो नहीं होगा It's that's not how this these things work. It's just it's it takes time, it takes patience. And आज कुछ you read something and then 4 साल बाद you remember it and you think oh shit, वो तो बहुत ही मस्त था तब कुछ समझा नहीं था तब सब कुछ बकवास लगा था पर आज लगा कि अच्छा है तो ऐसे भी हो सकता है एंड इन टर्म्स ऑफ रीडिंग अ सीन देयर आर मेनी डिफरेंट मेथड्स ऑफ रीडिंग अ सीन देयर आर मेनी डिफरेंट वेज आल्सो बट आई वुड से दैट इट्स नॉट दैट इंपॉर्टेंट टू थिंक अबाउट इट इन फिल्म क्रिटिक सॉर्ट ऑफ वे इफ यू थिंक अबाउट इट मोर इन कि हाउ डू आई मेक अ सीन लाइक दिस दैट वुड बी बेटर एंड एन ईजी वे ऑफ डूइंग दैट इज जस्ट एनी सीन यू टेक एंड यू चॉप इट शॉट बाय शॉट एंड यू सी व्हाई डिड दे कट हियर Why is somebody looking over there? At what point they decided ki acha ye wala sound introduce karna hai, ye wala sound introduce karna hai. Think of it like a text and how you analyze a text or a mathematical problem, and that is one way of doing it as well. Okay. और आपके favorite director कौन है और क्यों? मैं खुद हूँ. खुद का favorite director. ये तो बड़ा ही मुश्किल क्वेश्चन है इट डिपेंड्स ऑन व्हाट डे एंड व्हाट टाइम आई वेक अप ऑन द डे एंड हाउ आई फील ऑन डिफरेंट डेज यू वांट टू वॉच डिफरेंट फिल्म्स मोस्ट डेज यू डोंट इवन वांट टू वॉच फिल्म्स एनीमोर लेट्स बी ऑनेस्ट बहुत फिल्म देख लिया अभी कितना फिल्म देयर नाइस मोस्ट ऑफ देम आर नाइस सम ऑफ देम आर हॉरिबल ऐसा कुछ नहीं है भाई अच्छे हैं तो क्यों मतलब क्यों अच्छे लगते हैं एक बार ये बोल पाएंगे ये चीज पे बात करेंगे तो पेपर में होगा लगता है सबका वाई होता है अपना मुझे ये क्यों अच्छा लगता तेरा कौन सा फेवरेट फिल्म बता है इसके हिसाब से उसको थोड़ा चुप हो गया राजू मेरा मतलब कोई एक फिल्म जो पसंद आया होगा तेरे को बचपन में अभी कभी भी जो तेरे को अच्छा लगता है मेरे को ऐसे पार्टिकुलर नहीं मैंने बहुत सारा फिल्म मुझे बहुत अच्छा लगा अरे कोई भी एक नाम दे ना जैसे जैसे थ्री इडियट्स अच्छा लगा मुझे हाँ थ्री इडियट्स क्यों अच्छा लगा तुम्हें क्योंकि कहीं ना कहीं मतलब जैसे हमारे इंडिया में मिडिल क्लास पेरेंट्स का ऐसा एक वो था कि एक रिस्क नहीं लेने का या फिर एक कुछ अलग अल्टरनेटिव वो करने का
ऐसा स्ट्रॉन्ग वो नहीं था, तो एक वो कहीं ना कहीं सबको वो एक वो दिया। और मेरा ये पर्सनली भी हुआ कि मेरे दादाजी थोड़े ऑर्थोडॉक्स माइंड के थे कि कुछ ऐसा करियर नहीं चूज करना जो मतलब थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स हो, तो वो फिर वो मूवी देख के फिर वो बोलने लगे सबको, नहीं नहीं वही करो जो तुमको अच्छा लगता है। तो कहीं ना कहीं वो पर्सनली मैं फील किया, वो टच किया मुझे। बस तुमको यही जवाब देना है बराबर, उधर जाके जो फिल्म सोसाइटी में चेंज ला दिया, तेरी जिंदगी में चेंज ला दिया, बस इतना ही। उससे पर्सनल क्या लिखेगा कोई आदमी, कोई भी चीज से हम कनेक्ट होते हैं, तुम अपना एक्सपीरियंस उसको जोड़ते हैं ना, तो वो लाएगा उसको एक पेपर में लेके आ जाएगा, तो उतना में हो जाएगा। और डायरेक्शन का बहुत डिपेंड है, डायरेक्टर मानचंद्र है, chance to go through the last year question paper, mostly objective question paper, so the MSQ part was a bit kind of a little bit more technical for me. Like they asked a little bit detailed question, like what was the nonlinear editing system used during 1980s, apart from Bridgeless, which film has used jump cut, what is the main component of Apple computer silicon chip. So I'm a bit worried about how to prepare for these types of questions. Like I think it's a bit technical, and can you please answer it? क्या होता है भाई एप्पल सिलिकॉन में? सिलिकॉन नहीं होगा ना एप्पल सिलिकॉन। Even the options was like beat sand, volcanic rock, dune, magmatic rock. I was like, oh, it's quartz. Okay, makes sense. That sort of question. अरे you just answer. इसमें elimination भी बहुत time काम आता है यार। When you know they put it nonsense, तो ऐसा elimination में भी हम लोग बहुत करते थे। But this comes from like my IIT preparation also. Same. So that's what I said. I was not specifically preparing for FTI. So I was giving other exams as well. So I had to prepare a lot more for those stuff. CAT वगैरह में तो फट जाती है यार ये सब पढ़ने में. तो वो level का करने के बाद this was like I didn't even look through it. I was just getting into film का जो knowledge base था जिनसे yesteryear's awards and whatever, और ये सभी देख रहा था मैं. And also editing में I guess we had something like क्या बोलते हैं the format of files and wrapper packages, those kind of questions were there which I knew because I was also struggling with making but things. We had options also, no? Yeah, yeah, options. Oh, yeah. MCQ. He is also talking about MCQ. MCQ only. We also had MCQs on arts. Like I remember this particular question we had asked about Nikhil Banerjee, which gharana he plays. Yeah. Sorry, he's not audible. For us, it was like it's like 5 years back we gave the exam. So for us, we also had MCQs related to art also. Like there was this one particular question which had which asked Nikhil Banerjee is a sitar player. But what is his gharana of this thing playing the sitar? So it had 4 options. There are other creative like MCQs related to art as well. So ये सब तो हम मेरे को घंटा घराना क्या है वो उधर से समझ में आया, वो ऐसा क्वेश्चन है कोई. We were lucky that we did not have negative marking. Yeah, that would be our lucky. We had negative marking. No, we also didn't have negative. 19 तक नहीं था. Oh, you guys have negative marking. तभी तो मैंने बोला अब तो टोरे में आ गए. अभी हमसे 70%50% का बोल नहीं, वो लास्ट ईयर था. इस साल उन्होंने फर्स्ट पेपर से ही कट ऑफ इंक्लूड कर दिया है कि टॉप इतने का ही सेकंड पेपर चेक होगा. आई हैव अटेंडेड, मैंने बहुत सेमिनार अटेंड किया है
मैंने बहुत से ना डिटेल में सवाल मतलब दो तीन बार ये सवाल पूछा तो उन्होंने बताया कि फर्स्ट पेपर से ही कट ऑफ आने लग जाएगा और उन्होंने बताया कि ये रेशियो कितना वो भी बता रखा है उन्होंने जो पीडीएफ रखा है ऑनलाइन वेबसाइट पे। तो लास्ट ईयर ऐसा था कि मानकर चले कि अगर 1000 बच्चे हैं तो 500 बच्चों का अभी अगर 50% है तो 500 का अगला कॉपी चेक होगा, बट दिस साल ऐसा नहीं है। इस साल है कि 124 या 150 या 250 लोगों का वो बन गया है, रेशियो बन गया है कि टॉप 250 लोग का ही सेकंड पेपर चेक होगा। टॉप 250 ऐसा तो नहीं होता। एक मिनट। हेलो सर, सर पहले मैं करेक्ट करना चाहता हूँ कि टॉप मतलब डायरेक्शन का अलग है, सिनेमेटोग्राफी का अलग है, मतलब कैटेगरी वाइज अलग अलग है जो मतलब एग्जांपल दे रहा था मैं अलग अलग है यस। वो भी अभी कैटेगरी में ओबीसी हूँ तो मेरा ओबीसी का टॉप 35 लोगों का कट टॉप जो स्कोर है ना 35 लोगों का उनका ही चेक होगा पेपर अगला जो सेकंड पेपर है ऐसा है। और ओपन के लिए कुछ तो 45 का कुछ तो है ओपन के लिए। हाँ तो वही मैं बता रहा हूँ अब इस साल 35 या 45 या 50 लोग का ही चेक होगा। पहले क्या था कि एक मीटर सेट का दिया गया कि 50 में से 25 नंबर लाना है, इस साल वैसा नहीं, इस बार फिर फर्स्ट पेपर से ही कंपटीशन थोड़ा टफ हो गया है। पर्सन मतलब है जॉइंट था एन ऑफिशियल है बट नाम आई थिंक आई डोंट नो मतलब वो थोड़े बाल वगैरह ज्यादा है बाल दाढ़ी वो ज्यादा है नहीं नहीं ये सर जॉय सर थे आई थिंक ना जी जॉय सर थे ऐसे यहां पे टाई या टाई ही टाइड हिज बियर्ड जी जॉय so yeah so he might be the right person because he is the one who is organizing everything checking वगैरह तो वो तो हमें नहीं पता यार वो जैसा होगा वैसा होगा तो कट ऑफ तो हर साल ही रहता है हमारा भी कट ऑफ था मतलब we had to separately pass तो each कट ऑफ we had 20 या 80 या something like that तो ये है यार। So I think we can take some questions from here. I have a chat also. Kya main question puch sakta hu? Hello. Production Danish bhai production. Danish bhai. Ha. Mera friend Nikhil Shinde karke mera friend hai television direction mein. Nikhil Shinde. Okay. Karke hi ho usne kaha tha ki direction mein agar aana hai to top फर्स्ट पेपर में 45 तो लाना ही पड़ेगा तेरे को तभी तेरा सेकंड पेपर चेक होगा 50% से आउट ऑफ 50। ये नंबर तो हर साल चेंज भी होता है यार, ये हम फिक्स तो लेके नहीं चल सकते हैं ना कि 45 तो चाहिए ही। अभी 250 लोग हैं तो 45 से 35 तक तो भी तो जाएगा ना कम से कम। ओ सही है तो इतना रिजिड होके मत जाओ कि 45 तो चाहिए। मेरे को लग रहा है 20% मतलब 50 मार्क्स का है तो 10 मार्क का तो तुम रिस्क ले सकते हो, तुक्का मार के आओ, डोंट लीव मतलब उतना रिस्क अपने हिसाब से मेरे नाम पे मत लेना, अपने नाम पे लेना कि इसने बताया था इसलिए मेरा नेगेटिव मन कर ला। बिकॉज यू हैव समटाइम्स अ फीलिंग दैट यू नो दिस बट यू आर नॉट श्योर तो टेक दैट रिस्क। At least 20% questions में risk low. The हर competitive. हाँ, it's a rule for all the competitors. बात ही तो. Danish का मुझे भी कुछ पूछना था कि इस साल first बार यानी कि UG की certificate course start हो रही है तो उसमें मेरे को क्या करना चाहिए कि यानी कि कहां से सारी चीज लेके यानी कि क्या पढ़ना चाहिए अभी यूजी सर्टिफिकेट कोर्स स्टार्ट हुआ है तो मैं भी माखनलाल चतुर्वेदी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा हूं फिल्म एंड सिनेमा स्टडीज की पढ़ाई कर रहा हूं फर्स्ट ईयर में हूं मैं और उसके साथ साथ मैंने यहां एचटीआई में भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया है कि देखते हैं क्या होता है कौन से कोर्स के लिए यूजी सर्टिफिकेट कोर्स फॉर एनिमेशन एंड विजुअल इफेक्ट डिजाइन अंडरग्रेड ईयर का
Manish, I'll tell you something. It is a new course that यहाँ पे तो इतना clarity नहीं है कैसे function होगा क्योंकि अभी भी they are still figuring out classrooms, equipment, teachers, etc. They have in contact with two or three different both मतलब professional production houses as well as SRFTI में अभी course चल रहा है काफी सालों से तो उनका भी undergrad course रहता है but no that's an undergrad course they also have postgrad admission course must be for that also no they are it's a joint entrance exam no so they have a postgrad course exactly like us but animation they have undergrad also but I don't know I think it's an undergrad course. No, it's because my friends are doing it. Okay, then I could be wrong. But so over here also the clarity of kaisa function karega aur kaise kaam karega will be a new batch of people who come, which will be you guys or whoever comes. क्योंकि मैं यहाँ भी जहाँ पढ़ाई कर रहा हूँ वहाँ भी जो ये कोर्स कर रहा हूँ ना वहाँ भी मेरी फर्स्ट बैच ही है और सेकंड एफटीआई में भी फर्स्ट बैच होगी तो वही पूछ रहा था कि यहाँ मेरे को कंटिन्यू करना चाहिए या फिर एफटीआई के लिए भी अच्छे से प्रिपेयर करूँ ऐसा कुछ तो यू कैन अप्लाई फॉर द एसआरएफटीआई एनिमेशन कोर्स व्हिच इज एज फार एज आई नो प्रीटी गुड अपार्ट फ्रॉम द फैकल्टी हु आर नॉट वेरी गुड बट इक्विपमेंट एंड पीपल हु कम फ्रॉम आउटसाइड इज वेरी गुड जैसे some really nice work is happening that's one and the people who come from outside which mainly the courses are structured कि a lot of बाहर से workshop के लिए लोग आते हैं हमारे लिए भी और मतलब in general ऐसे काम करते हैं हमारे courses तो जो बाहर से लोग आते हैं वो they're the people who are doing really interesting work in India तो जैसे घोष एनिमेशन करके है वो कलकत्ता बेस्ड फिर अदर प्लेसेस इन बॉम्बे एंड देन तिरुवनंतपुरम देन सो पीपल फ्रॉम देयर आल्सो आर कमिंग टू एसआरएफटीआई तो इफ यू वांट टू अप्लाई आई वुड सजेस्ट यू अप्लाई फॉर द एसआरएफटीआई एनिमेशन कोर्स ओके थैंक यू हेलो हेलो मेरा क्वेश्चन डायरेक्शन और स्क्रीन प्ले के रिगार्डिंग था कि मैं पूछ रहा था कि जब एडमिशन हो जाता था कॉलेज में होता क्या है एक्चुअली में मतलब पढ़ाते क्या क्या है आप भी बता दो मान भाई 6 साल से कुछ मान हैज बीन हियर सिंस 2009 सो ही नोस एवरीथिंग नहीं मतलब अगर आप इंडस्ट्री में भी कुछ काम करते हैं कि इंडस्ट्री के रिगार्डिंग भी कुछ काम कर रहे हैं या फिर सिर्फ पढ़ाई फिर देन यू गो फॉर द इंडस्ट्री ऐसा कुछ है No, it is mainly a practical course. So mainly you do exercises which are 10-minute films, 15, 20, 25-minute films at the end of the semester where everybody from different departments ek team banake, jaise ek director, ek cinematographer, ek sound person, ek editor, ek production designer team banake, ek film banate. So it is geared towards making like that. So, 75% attendance must end. वो सब तुम हैंडबुक पर पढ़ लेना पर बाहर उसे बोलो बाहर नहीं जा सकते 75% हाँ तो बाहर काम वगैरह होता है बाहर बाद में जाके maybe after your second year or something people generally start working outside as well पर in general पढ़ाई is geared towards both जैसे especially in the non-direction courses जो technical courses है They get a lot of work after going out. Direction wale generally, this is the highest they ever go. Iske baad it is, no, I'm only half serious. So it is, I feel helpful to hai, mere liye to hai, kyunki isse pehle maine engineering kiya tha, bahut kuch padhai karne ko mila yahan pe, bahut time mila hai sochne ko, cheeze banane ko, explore karne ko, seekhne ko. And I suppose it will help outside, but I don't know about outside because I have never been. तो आई कांट टेल यू तुम्हारे नाम पे 6 फिल्म है भाई और क्या चाहिए और मैं पूछ रहा था कि जैसे आप बता रहे थे क्वेश्चन बैंक वगैरह के बारे में तो आपको भी कुछ पता है सर जो थर्ड पर्सन आया पीछे में बैकग्राउंड में दिख नहीं रहे या फिर आपको कुछ क्वेश्चन बैंक का नाम मुझे नहीं पता यार मैं बस सुना हूं इसके बारे में क्योंकि ये एक्चुअली ये कैट एस्पिरेंट से पूछेगा ना तो वो लोग गपागप बता देगा तो कुछ किसी का नाम पर Mm-hmm. And there are also mock tests available. तो तुम बस वो mental state में जाने के लिए तुम जा सकते हो. Okay. Websites में और practice test ले सकते हो 15 minutes का
आधे घंटे का एटलीस्ट वो प्रेशर हैंडल करने का आ जाएगा दिमाग में. थैंक यू. हेलो दिनेश भाई, एक और क्वेश्चन था. एक्चुअली इंजीनियरिंग करा है हमने, तो फर्स्ट ईयर में जो प्ले वगैरह करने थे हमने करे, उसके बाद कोविड आ गया, तो उसके बाद ऐसा कुछ हुआ नहीं. फिर फोर्थ ईयर में कॉलेज वॉलेज का कोई सीन रहता नहीं है, तो अभी मतलब ऑडिशन तो चलिए ऑनलाइन हो गया, तो उसमें तो जो जाना है जाएगा, लेकिन जो ओरिएंटेशन रहता है वहां पे भी कुछ एक्सरसाइजेस होती हैं वगैरह, तो अगर मेरी एक्टिंग में प्रैक्टिकली इतनी प्रैक्टिस नहीं है तो मतलब ये दिखेगा, मतलब उसकी वजह से आई एम एट अ डिसएडवांटेज, मतलब ऐसा भी कोई कुछ है. अक्षत को आंसर करने में बोलना है. अक्षत आया है क्या? हां अक्षत आया. अक्षत इधर दिख रहा है ये वाला. हां मैं इधर ही. सवाल सुना क्या आई एम को? हां सुना मैंने. तो अक्षत इज आल्सो एन एक्टर फ्रॉम 2018 बैच. So he's asking about orientation में अगर performance अगर up to date नहीं है तो क्या करें? See if you have done theater basics I think you know of stage and everything and orientation में basic जो issue रहता है वो confidence का रहता है. बाकी दे ओनली फोकस ऑन के वेदर यू एबल टू लिसन ऑन जो इंस्ट्रक्शंस वो दे रहे हैं. सो इफ यू ओनली फॉलो दैट यू विल बी थ्रू. सो इतना इशू नहीं आता. बट आई हैड अ वर्कशॉप बिफोर कमिंग टू द ओरिएंटेशन. आई हैव डन थिएटर इन डीयू. सो मेरा भी काफी टाइम से छूटा हुआ था कोई भी प्रैक्टिस. सो जब ओरिएंटेशन थी तो उससे पहले दो वीक्स का वर्कशॉप था, दिल्ली में ही था किसी का. सो आई अटेंडेड दैट. सो उसमें मेरी बॉडी ओपन अप हो गई एंड हाँ एक कॉन्फिडेंस एक सेंस ऑफ प्रैक्टिस तुमको मिलेगा. सो इट वुड बी बेटर साइकोलॉजिकली. अदरवाइज आई डोंट थिंक ऐसा मेजर डिफरेंस तुमको फेस करने को मिलेगा. या ओके ओके. तो मतलब इतना रखें कि जैसे जो बोला गया वो अपने बेस्ट ऑफ द एबिलिटी कर दें, कोई परफॉर्मेंस ज्यादा एनालाइज नहीं करेंगे, कहने का मतलब है मतलब इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने आने चाहिए. इंस्ट्रक्शंस के वो अगर बोल रहे हैं कि तुम स्टेज राइट से घुसोगे और लेफ्ट से एग्जिट लोगे, सो ये फॉलो करना आना चाहिए. प्रॉप हैंडलिंग होती है कि आपको जो प्रॉप्स दिए गए हैं आप उनको तोड़ो ना. दूसरी चीज इंस्ट्रक्शंस जैसे बोले गए हैं आप ध्यान से सुन रहे हो उन चीजों को. और हाँ ग्रुप एक्टिविटीज में यू आर नॉट ट्राइंग टू आउटशाइन एनीवन, यू आर ट्राइंग टू वर्क कोलैबोरेटिवली. ये सारी चीजें देखी जाती हैं. सो अदर देन योर एक्टिंग स्किल्स बहुत सारी चीजें पंक्चुअलिटी रेगुलरिटी ये सारी चीजें भी कंसीडर करी जाती हैं. तो उन चीजों का भी ध्यान रखना इज व्हाट आई वुड सजेस्ट. अभी आप पास आउट हो गए हो? हाँ जी. सो हाउ इज लाइफ आफ्टर एफटीआई? मतलब He's doing great. Yeah, he's been advertisement and stuff. He's also सबका same journey होता है. FTA करने से ऐसा नहीं होता है तुमको placement नहीं होता है यहाँ पे. हाँ ये बड़ा तो. But he's doing good. Yeah, he's doing great. He's done a short film also that Gaurav has. उसके बारे में नहीं बात. दिनेश भाई. हाँ बोल. सुनो ना. Thank you भाई. Thank you. मैं क्या बोल रहा था कि मेरा ना अभी एक मिनी सीरियल भी एज असिस्टेंट डायरेक्टर की है. मैंने दो फिल्म की है. मेरे एक फिल्म अभी रिलीज हुई है जिवारी करके मराठी मूवी रिलीज हुई है. अभी भावराव खराटे की टीडीएम आएगी अभी अप्रैल में आएगी. टीडीएम जो ने खोड़ा वगैरह बनाया था मालूम है आपको? तो अभी आएगी. मैंने काफी सारे फिल्म किए है सीरियल भी. अभी विनोद लवेकर करके डायरेक्टर है वो कलर्स मराठी भी लगती थी राजा रानी की जोड़ी. ओके. वो भी सीरियल मैंने की है एज एडी करके. तो मुझे मुझे भी लगा कि थोड़ा सीखना पड़ेगा वगैरह एफटीआई में. अगर मेरा एफटीआई में नहीं लग जाता हाँ. मैं कर दूंगा वगैरह. तो आपको क्या लगता है कि एफटीआई में आकर मुझे जो मैं चाहता हूँ सीखने के लिए वो मिलेगा मुझे मिलेगा क्या? मतलब मुझे बहुत सारे फिल्में देखनी है, वर्ल्ड सिनेमा सीखना है, बहुत सारे कुछ करना है. तो वहाँ एफटीआई में मिलेगा मुझे सब कुछ? मिलेगा नहीं मिलेगा तो नहीं बता सकते हैं. वो तुमको कुछ तो मिलेगा. कुछ तो मिलेगा. मे बी नॉट व्हाट यू वांट बट मे बी समथिंग यू नीड. हो सकता है उससे ज्यादा भी मिले. ऐसा भी हो सकता है. बट इट कैन चेंज योर लाइफ फॉर गुड और बैड. या बैड ओनली जनरली बट नहीं. अगर तुमको जल्दी करना है तो टीवी का भी कोर्स कर सकते हो जो एक साल का रहता है. डायरेक्शन उसमें भी रहता है.
Some people prefer a shorter course, that's why they go for TV. क्योंकि तुम सीरियल वगैरह में भी तुम फोकस करके आए हो तो वो भी हेल्प कर सकता है, नॉट नेसेसरली फिल्म में आना जरूरी हो. सो इट्स कंप्लीटली अपॉन यू. मेरा सवाल अक्षत भाई से. हेलो. हाँ बोलो. हाँ तो ये सवाल था 2015-16 का और क्वेश्चन था कि विच कैरेक्टर फैसिनेट यू द मोस्ट फॉर आइदर रामायण और महाभारत और फॉर प्लेस ऑफ शेक्सपियर. एक्सप्लेन द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ सम कैरेक्टर. तो डाउट मेरा ये था कि ये कैरेक्टर जब भी हमने पढ़े तो बहुत लेयर्ड में पढ़े, तो हम कुछ भी बताने जाएंगे तो हमारे दिमाग में यही आएगा कि यार वो चीज तो छूट गई या वो चीज छूट गई, और जो लिखना है वो भी लिमिटेड है, आपको बहुत पेज तो मिलने नहीं वाले. तो उस पॉइंट पे वो कैरेक्टर को तो हमने बहुत डीप में स्टडी किया है, लेकिन उस पे क्या हम लिखना चाहिए कि वो फिल अप हो जाए पूरा कैरेक्टर एकदम. यार आई फील हर कैरेक्टर का एक कोर होता है और वो एक ही होता है, तो वो चाहे कर्ण हो, दुर्योधन हो, युधिष्ठिर हो या राम हो, किसी का एक कोर होता है, उसके अराउंड लेयर्स होती है ना. सो इफ यू फोकस ऑन कोर, और अगर अगेन फिर वो सीबीएसई वाली बातचीत आ जाती है कि कितने मार्क्स का क्वेश्चन है, फिर उसमें कितने पॉइंटर्स तुम लिख सकते हो, कीपिंग इन टाइम ऑल्सो एज अ फैक्टर. बट आई वुड से स्टार्ट फ्रॉम कोर, और जितना तुमको लग रहा है तुम लिख सकते हो लिखो, बाकी दे ओनली सी कि आप कितना समझ पा रहे हो कैरेक्टर को. एंड सारे ट्रेड्स नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, जिन ट्रेड से आप ज्यादा रेजोनेट करते हो या जिन ट्रेड्स की वजह से आपको वो कैरेक्टर इंटरेस्टिंग लग रहा है, आई थिंक यू शुड राइट दोज कैरेक्टर्स, बिकॉज उन कैरेक्टर्स को, उन पॉइंट्स को आप दिल से लिख पाओगे. ओके थैंक यू सो मच. एक्सक्यूज मी सर, आई हैव अ क्वेश्चन. सर वो एंट्रेंस एग्जाम होता है वो अलग अलग फील्ड्स का अलग अलग सब्जेक्ट्स पे होता है, मगर हम उसका स्टडी मटेरियल क्या पढ़ना चाहिए. प्रीवियस ईयर्स के मैंने सारे क्वेश्चन आंसर्स, सारे एग्जाम पेपर सब लगा दिए, एंड मेरे को लग रहा है कि मैं अभी भी रेडी नहीं हूँ. किस तरीके से प्रिपरेशन करनी चाहिए एंट्रेंस एग्जाम की. बता अक्षत. एक्टिंग नहीं, एडिटिंग. एडिटिंग के लिए यार तो रिसोर्सेस तो ऐसा डायरेक्टली तो नहीं मिलेंगे यार, बट देर आर कपल ऑफ बुक्स दैट यू कैन गो एंड चेक आउट. जो डेविड बोडविल का कौन सा था रे वो फर्स्ट वाला आर्ट ऑफ फिल्म है क्या. दो तीन बुक्स हैं जो मैं पोस्ट कर देता हूँ. तो विच इज ब्रॉडर थिंग फिल्म आर्ट. डेविड बोडविल करके एक बंदा है, उसका वेबसाइट भी है, एंड हाँ यू गो टू द ब्लॉग एंड स्पेंड सम टाइम. देर आर सो मेनी आर्टिकल्स अराउंड फिल्म. ही इज बेसिकली अ एकेडमिशियन ऑफ फिल्म. उनके टेक्स्ट बुक्स आर द लाइक बेसिक्स जो रहता है ना फिल्म का. डेविड बोडवेल नाम है. ओके सर देना रे इसमें चैट. तो उनके बुक्स देख सकते हो, और एडिटिंग स्पेसिफिकली तुमको देखना है छोटे मोटे बुक्स देख सकते हो यार. या इन द ब्लिंक ऑफ एन आई, बट इट्स नॉट रिक्वायर्ड एक्चुअली. रिसोर्सेस तुमको जैसे चाहिए ना वो तो यार इट इज अ वेरी वास्ट एरिया. एंड ऑल्सो आई रिमेम्बर मैं ना काम बहुत करता था. सो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस दैट वेर देयर वेर जो कॉन्फ्लिक्ट्स होता था ना कि मेरा एक्सपोर्ट बराबर नहीं हो रहा है, फॉर्मेट में कुछ गड़बड़ चल रहा है, तो वैसे ही चीजें थे. रैपर पैकेज थे, कोडेक्स के बारे में सवाल थे. तो दीज आर ऑल लाइक usual things that you should know, जैसे NTSC, PAL mode, ये सब सब पढ़ लिया सर. तो यही सब था यार, इतना तो basics अगर तुमको मालूम है तो you should be confident enough. और बाकी जो है passing like entering exam से बहुत बड़ा होता है या क्या, like वो बहुत ज़्यादा volume में होता है या बहुत hard होता है सर, कोई idea आप मेरे को बता पाओ. What क्या ज्यादा रहता है लाइक बहुत ज्यादा बंदे आते हैं उसमें, बहुत ज्यादा लाइक टफ होता है, बहुत ज्यादा कंपटीशन है उस समय.
देख कॉम्पिटिशन्स तो तेरा होगा तू कोई भी कोर्स पे अप्लाई कर ले but the thing is you know in like don't even while writing your answers don't pretend that you know something if you don't know something don't attempt it just write what you know about it honestly like don't pretend anything if you pretend for editing I can say if you pretend they would catch you like right away okay sir right मेरे गणेश भाई बहुत चीजें नहीं आता तो नहीं अटेम्प्ट करता था भाई नहीं जरूर क्यों अपने को ऐसा दिखाना नहीं है कि मेरे को बहुत आता है इवन माय ओरिएंटेशन टाइम आई वाज वेरी अंडर कॉन्फिडेंट मेरे को कोई उम्मीद नहीं था कि होगा सिलेक्शन वगैरह मैं मस्ती में देखा स्पेस मजे किया चला गया सो इट इज वो नहीं है कि कंपटीशन तो है भाई मैं मतलब देयर वर वेरी गुड स्टूडेंट्स हु वर देयर इन ओरिएंटेशन ड्यूरिंग आवर टाइम Okay. Or not only in our department, other departments also. Some of them have joined the next year batches. Mein, acting mein bhi ho, section mein bhi ho. So, wo to chalta rehta hai. Competition chakra hai bhai. 10 hi seat hai. 10 matlab general mein to hamare 5 seat. 11 hai. 11 hai. Dalish bhai. I have a question. I wanted to ask what are the yeah just a second please I wanted to ask what are the pros and cons of being an FTI especially as a PG direction student I think someone is I think Ayush ka sound chalu Jason asked the question right so pros and cons what are you applying for PG direction okay so first and foremost thing would be that if you're going outside and working you'll have to start from the kya bolte hain niche se start karna hoga agreed okay but if you come here you are going to make your own film every sector there are different types of film that they make in direction. Adeep, can you just elaborate the pros and cons? I'd say one major advantage that I felt for me personally is that abhi you can matlab just roughly divide the world into there is super commercial cinema and then there is some kind of independent cinema that exists. So this place will give you a the training and the confidence to maybe try making independent cinema, which is very different, which is very not viewed by that many people also in comparison. But you'll find out much more about the matlab scope of it, of kitna sab kuch ban sakta hai aur kya potential hai actually filmon mein. So there is a possibility that you don't enter the industry. And there are many people who have graduated from here who make their own very strange things in and around the country and outside. And you see that that is a possibility which I didn't know about before coming here. So that is a big advantage. As for cons, there are many cons as with any place that you spend a lot of time in, including like lots of interpersonal relationship things, ego things. It is after all a very informal setting that we work in. Also the idea of a future ki kya karenge graduate hone ke baad wo sab to pata hi nahi hai. So those things are definitely, if you think about it in a con sort of way, then it's a con. Personally I don't care that much. It is one con is jawani kurban ho jata hai that you'll spend a long time and many hours so, and brings me back to the first question that came up. Said FTI ka 3 year course ke liye 5 year lagte hain kya FES why? Why matlab ho jata hai bhai kya no there was one batch between the 16 batch which passed out in exactly 3 years. 3 years. Yeah. Hamara bhi 3.5 mein ho jata hai pandemic ho gaya beech mein. So abhi to kafi matlab streamlined hai yaar production is going on in a good pace. But it's still be delayed because of the resource crunch, you know? Yeah, there is kind of problems when there are multiple batches running and there are multiple projects back to back.
तो इंफ्रास्ट्रक्चर तो काफी वी आर वेल इक्विप्ड व्हेन यू सी अदर इंस्टीट्यूट्स वी आर वेरी गुड हाँ एंड द रिसोर्सेज दे प्रोवाइड आर लाइक अ लॉट इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स में ही हम काम कर रहे हैं वाओ एनी डिपार्टमेंट लाइक द कैमरास दे गिव द इक्विपमेंट फॉर पोस्ट द स्टूडियो साइजेस द अमाउंट ऑफ मनी दे गिव फॉर कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट Everything, if you think about it, हमें budget मिलता है, say for a dialogue exercise, which is a 10-minute film, a 3-day shoot inside a studio. So studio के अंदर, the production designer will construct some set. So उसके लिए technically we get 50-something thousand. But if you think about it, you also get construction का things in free. You get the entire lighting department, entire carpentry, painter, everything you will get for free. You get people working for you. There are 50-60 people. Are there like Are there proper crew like in FTI? Yeah. Your allotted crew. They're like each film will have maybe 60 people working on it, apart from the 5 students who are actually making it. Oh, so it won't just be like a student-led crew. No. It is like full-on, and the lights you get are also they might be old, but they're still functional. Working. And like camera आ रहा है तो camera के साथ दो attendant आते हैं lighting unit में 5 लोग आते हैं that's all like mandatory we don't have to be bothered about that they बाहर जाके shoot करते हैं बाहर में मतलब कुछ नहीं होता wow it is like the resources they give you is massive and compared to say a place like I don't know Whistling Woods or Annapurna or whatever they give nothing and they charge so much ये सब और फीस फीस 5 साल का नहीं लगता है केरल में मार तो हजार तो सेमेस्टर वाइज फीस सेमेस्टर वाइज तो वो and also like what kind of tips can you like give me or like because especially this is the final week before JET right so what kind of tips yeah next Sunday I think ये हफ्ता बहुत relax करना चाहिए हाँ ज़्यादा पढ़ा वढ़ा मत करो कुछ भी रिसर्च सब बंद कर दो जो भी तूने किया है जस्ट गो थ्रू इट वंस अगेन एंड वॉच योर फेवरेट फिल्म्स जस्ट टू गेट इनटू द जोन जो तुम लोग फिल्म अपने रिसर्च किए हो वो सब वापस देखो एंड देन जस्ट चिल डोंट स्ट्रेस आउट मेडिटेशन करो सर सिनेमेटोग्राफी वाले जो वीडियो में आपने आईबी के फिल्म एप्रिसिएशन वाले कोर्स के बारे में बताया था वो आईबी क्या है सर आईबी एफटीआई में आने के बाद पता चलेगा सिंग पर तब से हाथ खड़ा किया सो ये सी आईबी इज अ थिंग सुनील को एंड प्रोडक्शन डिजाइन वाले कोर्स में द स्टूडेंट सेड दैट देयर वाज अ वेबसाइट जहां से वो सारे क्वेश्चंस उठाते हैं एमसीक्यू शी फाउंड दैट हमको तो 4-5 साल हो गए यार अभी देयर मस्ट बी मच मोर रिसोर्सेज अवेलेबल उसके बारे में आपका क्या है ऐसा दानिश दानिश उनसे पूछो कि प्रीव एफटीआई वाला क्यों जरूरत होता है फिर साउंड वाले एफटीआई का क्यों होता है कैमरा वाले एफटीआई का क्यों होता है एडिटर एफटीआई का क्यों होता है क्यों जरूरत पड़ता है पूछ लेना बस उनके अच्छे फिल्म अगर देखोगे ना जो पहले के थे आई वॉज अ पर्सन हु यूज्ड टू लाइक कश्यप ओनली वैसे कोई हेटरेड नहीं है मेरे को अभी भी बट दिस इज नॉट अ राइट थिंग टू से नहीं नहीं मैं इसके बाद तो नहीं बट इफ यू सी लाइक वासेपुर और उसके पहले के भी फिल्म्स सारे जो क्रू हैं डीओपी एडिटर साउंड डिजाइन एवरीवन इज फ्रॉम एफटीआई देन हाउ कैन यू से दैट यू शुड नॉट गो एंड स्टडी
at FTI, and he's also talking only about the directors who are cinematographer editing, wo sab theek hai, direction wala to koi director nahi bata. Direction mein bhi unhone kinka naam liya, Shriram Raghavan ka naam liya, aur kiska naam liya, BBC ka naam liya ke Vidhu Vinod Chopra, haan do ya teen naam liya. हाँ, राजकुमार हिरानी और ये इनका. और तुम जाके देखो भाई, इंडियन पैरेलल सिनेमा जो मूवमेंट है पूरा एफटीआई के सीनियर्स के दम पे चला है, ठीक है. और फिर अदर जो रीजनल सिनेमा है उसके बारे में कंसिडरेशन हो ही नहीं रहा है. देयर इज मलयालम सिनेमा, देयर इज तमिल सिनेमा, देयर इज तेलुगु सिनेमा, देयर इज फिल्म फ्रॉम बैंगलोर, देयर इज गिरीश का, हाँ मराठी फिल्म. इतने लोग जो हम लोग में से काम कर रहे हैं उनको तुम ऐसे नहीं बता सकते हो कि कुछ नहीं कर रहे हो. उनके अंडर कोई डायरेक्शन डिपार्टमेंट में नहीं आ रहा होगा, क्योंकि देर आर मोस्ट ऑफ द एफटीआई डायरेक्टर्स हैव दिस प्रॉब्लम, ईगो क्लैशेस होते हैं. दे आर नॉट एबल टू वर्क विद डायरेक्टर्स बिकॉज यू हैव योर ओन विजन एंड यू वॉन्ट टू मेक योर ओन फिल्म, इट बिकम्स डिफिकल्ट टू वर्क विद अदर पीपल. तो उसके अंडर नहीं काम कर रहा होगा तो इसका मतलब ये नहीं कि भाई एफटीआई में जाके मत पर NAD पर बोल रहा है. दिस इज द कंप्लीट बुलशिट, आई एम कंप्लीटली अगेंस्ट इट. हां अभी टैग कर भेजो कि दैट दिस वाज दैट्स वन वन ऑफ माय मोटिवेशन फॉर डूइंग ऑल ऑफ दिस वाज अनुराग कश्यप, क्योंकि ये दिस वाज अ वेरी मीन थिंग टू बी सेड अबाउट एफटीआई. ask him if he thinks abhi tweet to karo yaar, if he thinks that direction department is so useless, why did he pay homage to Kamal Swarup? Why is he doing it? Why Kamal Swarup ko khud bhagwan manta hai wo, aur bol raha hai FTA mein mat padho. दनेश भैया, आई हैव अ क्वेश्चन. दनेश भैया, आई हैव अ क्वेश्चन. मैं पूछूं? हाँ बोलो. मैं पूछ रहा हूँ कि अगर कोई एफटीआईआई में नहीं जा पाता है, मान लीजिए दो अटेम्प्ट ट्राई कर रहा है, तीन अटेम्प्ट ट्राई कर रहा है, वो वेदर एक्टिंग हुआ, सिनेमेटोग्राफी हुआ, और उसको ज्यादा नॉलेज है भी नहीं इंडस्ट्री में, अब डायरेक्ट तो वो मुंबई जा नहीं सकता क्योंकि बहुत एक्सपेंसिव जगह है वो, तो वो कैसे बिगिन करे? उसको रास्ता भी नहीं पता है और ना ही कोई उसको रास्ता दिखाने वाला है, बट समहाउ किसी जगह बैठकर वो टीवी देखा, मूवीज देखा, मूवीज उसको अच्छा लगा, इंटरनेट पे रिसर्च कर सकते हैं, बट वो थोड़ा कंटेंट बेसिस होता है. जब तक प्रैक्टिकली आप मार्केट में ना उतरो, आपको एटलीस्ट कोई रास्ता दिखाने वाला ना हो, तो कैसे अप्रोच करे? देखो एफटीए के पहले मैंने भी काम किए हैं, बट आई वॉज नॉट कम्प्लीटली डिपेंडेंट ऑन एफटीए एनीवे. तो तुम जाके काम करो यार, कहाँ पे रहते हो तुम? मैं तो कोलकाता में रहता हूँ, हावड़ा में. हाँ तो कोलकाता में कुछ तो बन रहा होगा ना, टीवी में, ओटीटी में, या पीपल कम टू असिस्ट टू एफटीआई फ्रॉम वेरियस प्लेसेस. यहाँ के अंदर प्रोजेक्ट्स जो हो रहे हैं इसमें भी हमें और लोग चाहिए होते हैं. वी यूजुअली रीच आउट टू पीपल लोकल्स, क्योंकि उनके लिए एक्सेसिबल रहता है, आना जाना आसान रहता है. और हाँ SRFTA में प्रोजेक्ट्स होते रहते हैं भाई, वहाँ पे तो देयर इज अ डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोडक्शन वेयर द SRFTA इज नॉट इन्वॉल्वड एट ऑल, राइट? या लेकिन सो या यू विल परहैप्स बी पेड फॉर बीइंग अ क्रू मेंबर मे बी. यू कैन डेफिनेटली गो देयर एंड जस्ट जाके बोलो हाय, मैं विनय हूं, मेरे को फिल्मों में इंटरेस्ट है, मेरे को कुछ भी काम दे दो. स्टूडेंट लोग हैं, स्टूडेंट लोग बहुत काम होता ही है. दिमाग में परसेप्शन बन जाता है कि एक दो साल का जर्नी होगा और चारों तरफ कैमरा होगा, वैसे लोग होंगे, वैसी चीजें सीखने को मिलेंगी, जितना स्पीड में ग्रोथ या जितना जल्दी वहां होगा वो यहाँ नहीं होगा. तो एक वो अंडर कॉन्फिडेंस डालता है कि हाँ मैं थोड़ा सा नहीं उतना ट्रेंड हूँ, ना ही ग्रूम्ड हूँ जैसे मैं एफटीआई में हो सकता हूँ. ऐसा तो नहीं है ना, एफटीआई किए बिना कोई फिल्म नहीं बना पाया. अनुराग कश्यप को पॉजिटिव ले लो इधर. नहीं बट इधर उसको पॉजिटिव ले सकते हैं. अनुभव सिन्हा वाज हियर लास्ट ईयर एंड व्हेन ही केम, ही इज अ सोल्ड आउट डायरेक्टर. उन्होंने बहुत कुछ उखाड़ लिया अभी. व्हेन ही आल्सो केम, ही एडमिटेड कि उनको यहाँ पे रहने का मन था, बट ही कुडंट मेक इट. But that doesn't mean his career is nowhere now. तो ऐसा कुछ जरूरी नहीं है इसके इसको करके जाना पड़े.
बहुत लोग हैं जो बिना किए बहुत कुछ कर रहे हैं। तो ये एक्टिंग के परसेप्शन पे भी काम करता है, एक्टिंग वाले जो कोर्स बंदा ट्राई, जैसे मैं एक्टिंग के लिए ट्राई कर रहा हूँ तो उसके लिए ये सेम चीज लागू होता है। बिल्कुल, क्या बोलता है अक्षर? मुंबई में एफटीआई एक्टर्स भी काम कर रहे हैं और बाकी एक्टर्स भी काम कर रहे हैं, और ऐसा नहीं है कि एफटीआई वालों को ज्यादा काम मिल रहा है या किसी और को ज्यादा काम मिल रहा है। मुंबई में जस्ट अबाउट अ सिंगल ऑडिशन, मतलब जब मैं ऑडिशन देने जाता हूँ या मेरा ऑडिशन जब किसी डायरेक्टर के पास पहुंचता है तो वो ये नहीं पूछता कि एफटीआई से है एफटीआई से नहीं है, वो ये देखता है कि मैंने किया क्या है ऑडिशन में। सो इफ यू आर केपेबल इनफ यू विल गेट द जॉब। डिस्क्रिमिनेशन के अगर टैग है तुम्हारे पास या नहीं है, यू जस्ट नीड टू फाइंड, अगर तुम्हें सीखना ही है तो देर आर अ लॉट ऑफ प्लेसेस जहां से जाकर तुम सीख सकते हो। वर्कशॉप्स होती हैं ऑल ओवर इंडिया, वर्कशॉप्स होती हैं कोलकाता में भी आई थिंक हो ही रही होंगी। सो टेक वर्कशॉप्स और डिफरेंट आर्ट फॉर्म्स में अपने आप को ट्रेन करो, डोंट जस्ट स्टिक टू वन फॉर्म ऑफ एक्टिंग। क्लाउनिंग हो गया या माइम हो गया या इम्प्रोवाइजेशंस हो गया, जस्ट ट्राई डिफरेंट फॉर्म्स एंड अपने आप को जितना हो सके स्किलफुल बनाओ इन दैट सेंस, सो दैट अगर कुछ भी आए तो तुम कॉन्फिडेंस के साथ अटेम्प्ट कर पाओ। बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे एक अच्छा ऑडिशन ही सिलेक्ट होता है, वहां पर नाम नहीं चलता, इज व्हाट आई फील। ओके, एक और क्वेश्चन मैं इसमें जैसे जानना चाहूंगा कि जैसे मिडिल क्लास फैमिली सोचता है कि यार मैं एक दो अटेम्प्ट दे लिया कॉलेज के बाद भी दो साल निकल गया तो मैं जहाँ जाना चाह रहा था वहां तक पहुंचा भी नहीं अभी तक, तो फिर वो सोचता है यार छोड़ो फैमिली को भी देखना है इसको भी देखना, तो दो चार साल काम करते हैं कुछ पैसे जुगाड़ते हैं फिर साइड बाई साइड अगर समझ में आया तो फिर आगे प्रोसीड करेंगे। तो कुछ ऐसा राइट एज वगैरह भी होता है कि हाँ मुझे वैसा रोल चाहिए, क्योंकि एक्टर जब सोचता है बनने का तो उसके दिमाग में होता है कि हाँ मुझे वो काम करना है वैसा काम करना है, तो एक एज क्राइटेरिया वगैरह जैसा भी तो कुछ होता होगा ना। यार आई फील एक्टर्स के लिए कोई एज नहीं होती, अभी तक 80-80 साल की उम्र में भी लोग काम कर रहे हैं इंडस्ट्री में। एंड डोंट थिंक कि मेरे को ऐसे टाइप का ही रोल चाहिए, कुछ और आएगा तो मैं नहीं कर पाऊंगा, बिकॉज यू नेवर नो तुम्हारी जर्नी क्या होगी। अगर तुम किसी एक एक्टर की जर्नी फॉलो करोगे तो तुम बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस हो जाओगे और कॉन्फ्लिक्टेड भी हो जाओगे कि शाहरुख खान रेलवे ट्रैक पर 20 रुपए लेके सोया था तो मैं भी चला जाऊँ। तुम्हारी जेब में 100 रुपए हैं तुम अफोर्ड कर सकते हो तो वो अफोर्ड करो रादर देन फॉलोइंग समवन एल्सेस जर्नी। किसी और की जर्नी और तुम्हारी जर्नी बिल्कुल अलग होगी, चाहे तुम कोलकाता से आकर कुछ ना करके भी सीधा फिल्म्स में आ सकते हो, रादर देन कोई पूरे 2 साल या 5 साल एफटीआई में लगाकर भी अभी कुछ नहीं कर पा रहा है। सो वो क्राइटेरिया मत रखो, जहां पर तुमको लाइफ ले जा रही है फाइनेंशियल्स अपने ध्यान में रखो, तुमको जिस चीज को टाइम देना है उस टाइम पर जो चीज जरूरी लग रही है। इवन आफ्टर कमिंग टू मुंबई अगर तुमको लगता है भाई कि मेरे को अभी घर जाना चाहिए मुझे अभी अपनी फैमिली को टाइम देना है, गो बैक। इसमें कोई हेजिटेशन नहीं होना चाहिए कि यार मैं इतना सब कुछ लेकर आया हूँ, जहां लाइफ ले जा रही है वहां जाओ एंड डिसाइड अकॉर्डिंगली, मतलब ठंडे दिमाग से सोचो क्योंकि एक्टिंग इज नॉट लाइफ, और भी चीजें हैं लाइफ में। एंड ऑलवेज थिंक के पहली प्रायोरिटी तुम्हारी मुंबई आकर ये होनी चाहिए कि मैं पहले कैसे सेटल हो जाऊं उसके बाद धीरे धीरे काम करूं। अगर पहले काम नहीं मिल रहा है, अगर किसी और जॉब से तुमको वो पैसे आ रहे हैं तो डू दैट, एक्सपीरियंस ही होगा तुम्हारा, है ना। सो ट्राई टू फाइंड योर ओन वे, मतलब हर किसी की जर्नी अलग है, तो एक अपना गणित बिठाओ रादर देन किसी और का फॉर्मूला उठा के अपनी लाइफ पे चेपो। Pooch lo, is there any production design aspirant? Because we have a production. Yes, I wanted to ask about production design. बहुत बढ़िया. Go ask. Ask. He's around. Zero to two people now. Manas आ गया क्या कॉल पे? Good Manas. Manas. Hi Manas. ऊपर आजा. Unmute कर, unmute Manas. दिख रहा है क्या? हाँ. अच्छा. एक दो क्वेश्चन है जिसमें हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स का स्केच बनाना है या फिर किसी टिपिकल आर्किटेक्चर स्टाइल का स्केच बनाना है, तो आई वॉन्टेड टू आस्क कि उसमें कितना लेवल का डिटेलिंग एक्सपेक्टेड है, क्योंकि स्केचिंग के लिए बहुत टाइम अगर हमने ले लिया तो आगे का पेपर नहीं खत्म होगा, इसलिए
I think this question ke matlab, see, for the details, it's up to the us ki how can we make it, like in 10 minutes, hum kitna bana sakte hain. और मतलब वो अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग कैपेबिलिटीज हैं उसकी, तो डिटेल्स का तो उतना नहीं होता, बट हाँ आप मेजर फॉर्म जो है उसकी वो डिस्टॉर्ट नहीं कर सकते, व्हाट आई थिंक. ठीक है, तो आप पहले आई थिंक अगर स्केच का देखें तो पहले हम बेसिक स्ट्रक्चर बनाएं, ठीक है, और उसके बाद जो बहुत पॉइंटेड डिटेल्स हैं उसको आप लास्ट में ट्राई कर सकते हो बनाने का, बट जो मेजर स्ट्रक्चर्स हैं. यस ओके. हाँ, तो मतलब स्केच का जस्ट द प्रोपोर्शन शुड बी गुड. आपका प्रोपोर्शन जितना अच्छा है, राइट, ठीक है, वो बहुत मैटर करता है. प्रोपोर्शन खराब है, ठीक है, पिलर 7 फुट का है पर देखा 8 फुट का, मतलब ऐसे 24 फुट का रहा है, तो वहां पे मतलब बहुत ज्यादा गलत है वो. तो प्रिसीजन होना चाहिए आपके ड्रॉइंग में, स्केलिंग अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, स्ट्रोक्स मैटर नहीं करते, मतलब आप एक लाइन को ब्रेक करके भी कर सकते हो, आप 1/4 में भी कर सकते हो, दैट्स अप टू यू. ओके, और मतलब कोई स्पेसिफिक मीडियम से ड्रॉ करना है, लाइक पेंसिल ही यूज करनी है, यू कैन यूज कलर्स आल्सो. मतलब इफ यू आस्क मी, आई विल गो विद द पेंसिल ओनली, बिकॉज़ पेंसिल का क्या है कि आप उस पे रीडू कर सकते हो, आपका मतलब फर्स्ट टाइम यू कैन जस्ट यू नो ट्राई टू कंपोज योर स्केच ऑन द पेपर विद अ लाइट शेड एंड देन यू कैन गो यू नो विद अ harsh lines on that. So, वैसे कर सकते हैं. Pencil, I think, हमेशा एक best medium है और fast भी है, and by chance कुछ error होता है तो still you have time to, you know, come back and do it again. Okay. Okay, thank you. और एक question था कि एक previous paper में they had asked कि what is perspective in a film? Perspective? What is perspective in a film? Okay. तो ये आर्ट डायरेक्शन के पेपर में ही था पर्टिकुलरली, तो आई गॉट कंफ्यूज्ड कि वेदर टू लाइक पर्सपेक्टिव ड्राइंग के हिसाब से इज अ 3D स्पेस. तो अभी फिल्म के हिसाब से जब मैंने कुछ चीजें इंटरनेट से पढ़ी या फिर मेरा रिसर्च किया, तो पर्सपेक्टिव में मुझे डेटा मिला अबाउट कि हाउ अ फिल्म इज रिप्रेजेंटेड, लाइक फर्स्ट पर्सन व्यू, सेकेंड पर्सन व्यू, और या फिर नरेटर के हिसाब से. या द गेज ऑफ द नरेटर. तो अभी मैं आर्ट डायरेक्टर के हिसाब से अगर लिख रही हूँ, तो एग्जैक्टली व्हाट इन व्हाट कॉन्टेक्स्ट शुड आई राइट, लाइक वो स्टोरी के हिसाब से लिखना है या सेट के हिसाब से लिखना है? नहीं, मतलब सी व्हाटएवर वी आर दे आर आस्किंग इन टर्म्स ऑफ फिल्म ओनली. ओके, तो फिल्म की बात करते वक्त मतलब आप फिल्म के बारे में जो आप कह रहे हो गेज होता है, ठीक है, डायरेक्टर्स गेज है, हम बात वो करते हैं, बट स्टिल इफ यू फील देयर इज समथिंग यू कैन टॉक अबाउट इन टर्म्स ऑफ आर्ट डायरेक्शन, लाइक देयर इज अ सीन व्हिच विद अ लॉट ऑफ डेप्थ इन द बैकग्राउंड, आई नो, एंड द काइंड ऑफ कन्वर्सेशन दैट टाइम इज गोइंग व्हिच यू फील इज नॉट यू नो कमिंग अप करेक्टली, राइट, तो आप उस टाइम बात कर सकते हो, बट पर्सपेक्टिव आई थिंक इट्स अ वेरी like tricky question for me also ki matlab aisa art direction perspective ye question mein specific agar film bola to fir then the perspective ha film analysis mein hi baat karoge na aap first person second person ye aap film mein baat karoge jo aap bol rahe the वैसे लिखोगे, मतलब आप ऑफ कोर्स पीछे की लाइंस के बारे में तो बात नहीं करोगे क्या है, राइट, ओके, थैंक यू सो मच. हेलो, आई एम दीपान्विता. मैं इस बार स्क्रीन एक्टिंग में मतलब स्क्रीन एक्टिंग के लिए प्रिपरेशन कर रही हूँ, तो उसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस था मेरा. या गो अहेड अक्षत प्लीज. हेलो, हाय हाय अक्षत. फर्स्ट ये है कि एक जो आता ही है क्वेश्चन में कि एक्टिंग एनालिसिस करो, काफी सारे एक्टर्स के वहां पे नाम दिया होता है, कुछ फॉरेन एक्टर्स होता है, ज्यादातर इंडियन या फिर अलुमनिज होते हैं. तो अभी एक जो प्रॉब्लम हो रहा है कि जब हम एक्टर होके कोई फिल्म देखते हैं, माइन्यूटली कोई भी सीन, उसका कोई जेस्चर, पोस्चर, बॉडी लैंग्वेज या फिर उसका कुछ टोनल स्ट्रक्चर हो, ये सब तो माइन्यूट नहीं करते, तो पूरा फिल्म देखते हैं कि पूरा फिल्म के हिसाब से परफॉर्मेंस कैसा लग रहा है, तो उस हिसाब से बाकी सारे परफॉर्मेंस जाके देखते रहते हैं. जैसे मैंने इरफान खान तैयार किया, पर
आई एम वेरी कंफ्यूज कि मतलब ऑप्शन कौन सा आएगा मुझे पता नहीं. अभी मुझे ये जानना है कि अगर कोई एक्टर के बारे में लिखना होता है या फिर कैरेक्टर एनालिसिस करना होता है तो उसमें कौन कौन सा पॉइंट इम्पोर्टेंट है, मतलब वो एक्टर के पूरा ओवरव्यू है मतलब लाइफ का कि उनका जो इंटरव्यू है वो क्या बोल रहे हैं, कैसे सोच रहे हैं, किस सोच से कैरेक्टर्स आ रहे हैं, ये सब इम्पोर्टेंट है या फिर माइन्यूटली वो कैसे किया है एक परफॉर्मेंस वो देना जरूरी है ताकि उनको ये लगे कि जो मतलब मेरा पेपर चेक करेगा कि मैंने फिल्म और परफॉर्मेंस मतलब माइन्यूटली देखा है. क्योंकि अभी तो इतने सारे फिल्म्स देखने में उतना टाइम नहीं है मतलब और एक परफॉर्मेंस एक बार देखने से तो नहीं हो रहा है, सेकेंड बार देखना पड़ रहा है कि उन्होंने एग्जैक्टली क्या एक्सप्रेशन किया है क्योंकि ऐसे तो हम देखते नहीं है फिल्म. तो मुझे वही जानना है कि कैरेक्टर एनालिसिस में आंसर किस पैटर्न के होना चाहिए, कैसे लिखना चाहिए. ओके सबसे पहले कैरेक्टर एनालिसिस जो आता है वो एक किसी परफॉर्मेंस का आता है, सो यू डोंट हैव टू राइट देयर एंटायर फिल्मोग्राफी के बारे में क्या क्या फिल्में करी उन्होंने. मैंने ऐसा भी देखा है कि कभी कभी लिखा है कि एक परफॉर्मेंस के बारे में लिखो और ऐसा भी है शायद 2016 में कि ये एक्टर के बारे में लिखो, उनके काम के बारे में लिखो, कोई एक परफॉर्मेंस मेंशन नहीं किया गया तो फिर क्या होना चाहिए. फ्रॉम द टाइम आई नो एक परफॉर्मेंस के बारे में आता है और उसके बाद के जो भी पेपर्स रहे हैं मोस्टली एक परफॉर्मेंस को क्रिटिकली एग्जामिन करने को आता है. So you can divide your answer. मतलब I divided my answer into three parts. You can divide it in how many parts you want. I divided it on the basis of body, voice and mind. So the first thing is body. के body में क्या change लाया है वो actor in terms of physical changes. चाहे वो walking के level पर होगा या किसी और भी चीज के gesture, posture, इन सारी चीजों का basis पर. Second thing is your voice, vocal tonality, speech, मतलब जो tools होते हैं actor के उनके बारे में detail में कैसे use किया गया है वो लिखना. Right. हाँ जी हाँ जी. और ये सब मतलब मैं बोल रही हूँ कि जो सोच इंटरव्यू या फिर बाकी सारे जो बायोग्राफिकल फैक्ट्स ये सब जरूरी नहीं है, मतलब ये सब लिखना बिल्कुल जरूरी नहीं है. See, इंटरव्यू लिखने की जरूरत नहीं, इंटरव्यू हेल्प्स इन अ वे बिकॉज़ फॉर एग्जांपल इफ यू वॉच इरफान खान का कोई इंटरव्यू है जिसमें उन्होंने कैरेक्टर के बारे में बात करी है, जिसमें उन्होंने बताया है हाउ डिड ही प्रिपेयर फॉर द कैरेक्टर, कि कैरेक्टर की साइकी के लिए उन्होंने क्या प्रिपेयर किया. सो आपका थर्ड पॉइंट जो माइंड है, माइंड ऑफ द कैरेक्टर, वो आप उसके बारे में लिख सकते हो कि यार कैरेक्टर फॉर एग्जाम्पल हीथ लेजर ने जो जोकर के लिए प्रेपरेशन करी थी या फॉर एग्जाम्पल नवाज ने जो मंटो के लिए प्रेपरेशन करी उसमें माइंड का कितना इन्वॉल्वमेंट था कि एक एक्टर कैरेक्टर की साइकी कैसे डेवलप करता है. नवाज स्टॉप्ड लाइन, नवाज ऑनेस्ट हो गया ब्रूटली, नवाज आसपास के लोगों को उसने बोलने शुरू कर दिया सच, उसने अपनी बायोग्राफी भी छाप दी थी जिसके बारे में बहुत सारी कॉन्ट्रोवर्सी होती है. दैट वाज मंटो ने मेथड किया था, उन्होंने बंद कर दिया था अपने आप को. So is it right or wrong? I'm not commenting on that. But that's how एक एक्टर ने एक कैरेक्टर के लिए अपना माइंड प्रिपेयर किया. सो अगर आप ये एनालिसिस करते टाइम ये लिख रहे हो कि इस एक्टर ने कैरेक्टर की साइकी में जाने के लिए ये चीजें ये एक्शंस किए, सो दैट वुड बी अ गुड इनफ आंसर कि अच्छा हाँ माइंड पे यू हैव रिटन ऑन एक्टर्स कैरेक्टर्स माइंड. राइट. मैंने आज सुबह एक टेस्ट ट्राई किया है क्योंकि ये मतलब टाइम के हिसाब से क्वेश्चंस जो है मतलब आधे घंटे के ज्यादा मतलब आधे घंटे से ज्यादा मैं टाइम नहीं दे सकती तो फिर मैं मतलब खत्म नहीं कर पा रही हूँ. इसीलिए मुझे लग रहा है कि बहुत मतलब प्रिसाइज होना चाहिए कि क्या लिखना है और क्या पॉइंट नहीं लिखना है, क्योंकि जैसे हमने स्टानिस्लावस्की पढ़ा तो वो अगर लिखना शुरू किए तो मतलब दो पेजेस हो रहा है तो उतना तो जगह भी नहीं मिलेगा आंसर शीट में. तो मैं वही पूछ रही हूँ कि कौन कौन सी पॉइंट में एम्फसाइज करना चाहिए एग्जैक्टली. So and try to be crisp so that you can put more material into it. Your answer basically. अच्छा अच्छा. और कौन कौन से एक्टर आएंगे इनका तो मतलब कोई मतलब बोला नहीं जा सकता. राइट. मतलब मैंने देखा है ज्यादातर एलुमिनी के नाम ही आते हैं ऐसे देखा है मैंने, पता नहीं कोई भी
और अगर स्कूल्स के बारे में भी लिखने को हो तो वहां पे भी जो एक्सरसाइजेस है वो पर्टिकुलरली मतलब उसके बारे में हर एक एक्सरसाइज के बारे में डिटेल में नहीं लिखना है, सिर्फ मेंशन करते करते जाना है, दैट्स इट राइट. एंड आई डोंट थिंक दे विल आस्क अबाउट एक्टिंग स्कूल्स इन डिटेल बिकॉज़ अगर डिटेल में ही पूछ रहे हैं तो फिर आप एफटीआई क्यों आ रहे हो, वो एक्टिंग स्कूल पढ़ाने को तो बुला रहे हैं ना आपको. दे डोंट आस्क यू इन डिटेल, दे विल जस्ट आस्क यू के क्या कौन कौन से मेंटर्स थे, उन्होंने क्या क्या टेक्निक दिए, जस्ट ओवरव्यू आपको पता होना चाहिए सो दैट यू कैन राइट द आंसर. हाँ ऐसा डिटेल में कोई नहीं पूछेगा. ओके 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 ठीक है. और जो एमसीक्यू पार्ट है उसके बारे में भी मुझे पूछना है, वो मतलब जो क्वेश्चंस पिछले साल के दिए हुए हैं वो मतलब कोई अगर फोक आर्ट फॉर्म के बारे में, मैंने जो किया है एक फोक आर्ट फॉर्म के बारे में क्वेश्चन आया तो मैंने बाकी सारे एक बार चेक कर लिया, इज दैट एनफ या फिर और भी कुछ करना चाहिए, क्योंकि इसमें तो 50 मार्क्स है ना, तो मुझे वो समझ नहीं आ रहा है क्योंकि मतलब एमसीक्यू कहाँ से करे क्या करे. मैंने पिछली बार के जितने पेपर्स थे वो उठाकर जो एमसीक्यू आए हैं, जो आपका तरीका था सेम तरीका था कि अगर एक क्वेश्चन चीज के बारे में पूछा हुआ है सो आई मेड श्योर कि मुझे सारे भारत रत्न अवार्डीज के नाम पता हो, एटलीस्ट ओवरव्यू पता हो मुझे कि किस किस को मिला है, सो दैट अगर चार एमसीक्यू आते हैं और उसमें से मुझे तीन के नाम याद हो बिकॉज मैंने लिस्ट में कभी कभी पढ़ा था उनके बारे में. Just and go, अगर आपको कोई याद भी नहीं रहा, go by the process of elimination. These all we know, मतलब करते हुए आए हैं बचपन से, तो हो जाता है, इतना सीन नहीं रहता. Okay, मतलब MCQ के लिए ये सब करना is enough, ठीक है. फिर जो जो आया है उसके बाकी सारे एक overview. Mostly folk art, textiles और theater forms और सत्यजीत रे की films के बारे में भी आ सकता है because उनकी फिल्म्स के बारे में भी पढ़ लेना, बाकी लोग पढ़ लेना, ये बंगाली है उनको पता है. मतलब कोई भी क्वेश्चन में ज्यादा लिखना मतलब हम कितना जानते हैं इतना बोलने का जरूरत नहीं है, सिर्फ एक आइडिया देना है कि ये पूरे पॉइंट लिखना. ओके थैंक यू सो मच अक्षत. हाय अक्षत भाई, वर्ल्ड सिनेमा कैसे कवर करें? फ्लाइट पकड़ो, फ्लाइट बुक करो पहले. माय डेफिनेशन यार वर्ल्ड सिनेमा से ज्यादा आई वुड से स्टिक टू योर ओरिजिनलिटी. जो फिल्में तुमको देखनी पसंद है, जो जिन लोगों का काम तुमको ज्यादा पसंद है पहले वो कवर करो. वर्ल्ड सिनेमा तो एफटीआई दिखाई देगा तो पहले जो सिनेमा तुमको देखना अच्छा लगता है उसके साथ आओ, बाकी तो यहाँ आकर देखना ही है सर. थैंक यू भाई. एक्सक्यूज मी सर, रोहित बोला कि रोहित. हाँ गुड इवनिंग सर, माय क्वेश्चन इज टू धनेश सर. सर बोलेगा तो मैं नहीं सुन रहा हूँ. भैया हाँ बोल. भैया मैं अभी क्लास 12th में पढ़ रहा हूँ, इस अभी बोर्ड्स दे रहा हूँ सर मैं, मतलब भैया सॉरी. फिर बनता है भैया बोलना. हाँ तो जैसे कि एक भाई ने क्वेश्चन पूछा कि आपने उसका एक्शन आंसर दिया कि जाके बोलो कि हमें काम चाहिए स्टूडेंट है करके, है ना. सर तो भैया मैं बिलासपुर से बिलोंग करता हूँ, छत्तीसगढ़ से, यहाँ कुछ काम ही नहीं हो रहा है. अच्छा तो क्या सर आप कोई सी अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं? खैरागढ़ जाओ, खैरागढ़ जाओगे? खैरागढ़ तो पास में ही है ना, राजनांदगांव पता है. जी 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 तो खैरागढ़ है, उधर थिएटर तो होता है, एटलीस्ट वहां चले जाओ. क्या करना क्या? नहीं नहीं एक्चुअली मुझे करना है सिनेमेटोग्राफी सर, ये तो भैया सॉरी. अच्छा देख देख के थोड़ा लेके चले जाओ फिर. अरे कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा रे, कैमरा के लिए मिल जाएगा. हां एक्चुअली क्या है, जो मेरे बड़े भाई हैं वो अभी एनएसडी में फर्स्ट ईयर पे है. अरे रे फिर क्या पूछ रहा है भाई, फिर जरा ना लॉर्ड उस पे आके सेशन पे आके क्या पूछना, ऑलरेडी प्रिपेयर्ड ब्रो. नहीं नहीं बट मुझे एक बार सर आप लोग के साथ काम करना था, मतलब एफटीआई में देखना था.
सर तो बट लेकिन मैं मैसेज करता हूँ कोई रिप्लाई ही नहीं करता है. अच्छा मैं करवाता हूँ भाई. किसको मैसेज किया? नाम बता. रोनित का नाम लिख दो. अभी एक दिगांत सर करके वो कल ही डाले थे 10 मिनट डायलॉग सुन का. छोटे प्रोजेक्ट में बजट नहीं रहता ना, तो बड़े प्रोजेक्ट रहेंगे तो तू आके पैदा भी होगा. नहीं पर वो उसको मारते है, डोंट वरी. नहीं तो बाहर वालों को वो वैसे अरे बाहर वालों को वो कैसे बुलाएगा फिर, या तो खुद के खर्चे पे इसको आके रहना पड़ेगा. वो चीज है ना. सर मैं अपना देख लूंगा सर, कोई दिक्कत नहीं है मुझे आने में, बस आके काम देखना है. हो जाएगा वो तो. वो वैसे ही लिख के डाल मैसेज में फिर कि सर मैं आने जाने का रहने का देख लूंगा अपना. हाँ आप बस मेरे को बड़ा प्रोजेक्ट में करने से हाँ. और ये जो डीवी है ये थोड़ा छोटा प्रोजेक्ट है तो उसमें इतना उनको भी ऐसा जरूरत नहीं होता ज्यादा क्रू का. जी जी सर. हाँ मोस्टली क्या होता है ना कि हम लोग जैसे जो असिस्टेंट ज्यादा रखते हैं तो वो पुणे बेस्ड इसलिए रखते हैं कि उनको पुणे का थोड़ा नॉलेज होता है. सपोज अभी कुछ सामान सामान ही मंगवाना है या कुछ है, अभी तुमको पुणे का अगर आइडिया नहीं है तुमको बोलेंगे कि ये लेके आ जाओ या कुछ भी ऐसा, तो इसलिए थोड़ा प्रेफर वो लोकल्स को करते हैं. बट और किसी डिपार्टमेंट में कर लोगे असिस्ट ऐसा नहीं है मतलब. और कोशिश करो कि थोड़ा जो बड़ा स्पेशली डिप्लोमा और डायलॉग प्रोजेक्ट जो होता है मतलब उसमें ऊपर लिखा रहता है कि कौन सा प्रोजेक्ट है ये. कैमरा करना है ना इसको. अरे वो विवेक को पिंग करके रख, मैं बोलता हूँ हो जाएगा वो. जी जी थैंक यू सो मच सर. थैंक यू सो मच. आई थिंक 12th के बाद ग्रेजुएशन. वो तो ग्रेजुएशन भी नहीं. अरे ग्रेजुएशन के बाद पहले पढ़ाई कर ले भाई, पहले अंडरग्रेड कर ले, उसके बाद ही यू कैन अदरवाइज कीप वर्किंग. प्लीज कीप वर्किंग इंजीनियर. यस सर. हां सर मैं इस साल आफ्ट के लिए भर रहा हूं. आफ्ट के लिए मतलब दिल्ली के लिए. ओके ओके. अभी क्लासिकल सिनेमा वगैरह सब देखना शुरू कर दिया सर मैंने अभी. वेरी गुड वेरी गुड. और ये सर बोलना बंद कर दे. अच्छा मेरा जी जी भैया. Don't go to AF bro. Jugal से बात कर लो भाई एक बार. Jugal Ronit please. जी भैया जी भैया. Get in touch. हाँ किसका? Can we book the session now? Hello sir एक last question था sir. Okay. सर डायरेक्शन और स्क्रीन प्ले रिगार्डिंग के लिए जो पोर्टफोलियो रहता है उसमें क्या क्या डाल सकते हैं पोर्टफोलियो में जब ओरिएंटेशन में डाल सकते हैं? अगर कुछ लिखा हुआ है राइटिंग स्टोरी मानस बोलना. माइक नहीं चल रहा है तुम. मानस बोल रहा है वो. अनम्यूट भी कर दिया. पोर्टफोलियो नहीं थे क्या कह रहे हैं समझ नहीं आ रहा है. यू कांट अनम्यूट समवन एल्स. अरे मानस तेरे में म्यूटेड रे. नहीं नहीं उसने अनम्यूट किया है ऊपर जोर से बोलने से हम कैसे सुन रहे थे. हेडफोन निकाल. आओ आगे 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 आगे. अब बोल. हेलो. नहीं उसके उसमें माइक नहीं है एक्चुअली. और विदाउट ईयरफोन वो बोल नहीं पाएगा. और उसका ईयरफोन मानस तो फिर विजुअली बात कर दे फिर. सर आप ही बता दीजिए ना सर. सो जो भी राइटिंग करते हो बेसिकली अगर राइटिंग में मतलब स्टोरी लिखते हो पोएम्स लिखते हो या कुछ भी है और विजुअल्स भी उससे रिलेटेड भी कुछ करते हो इवन ड्राइंग या पेंटिंग या फोटोग्राफी या कुछ भी. हाँ मतलब जरूरी नहीं है ये सब इतना वो नहीं है. और फिल्म से लेके रिलेटेड भी अगर कुछ काम किया है कुछ भी किया है मतलब ऐसा कुछ नहीं होता है कि ये लाना होता है ऐसा कुछ नहीं है. जो तुम्हारे पास है जो अभी तक किया है वो लेके आ सकते हो. कुछ नहीं भी किया तो कुछ नहीं भी लाओगे तो भी चलेगा. ऐसा स्पेसिफिक नहीं होता कि ये डिमांड है या रिक्वायरमेंट है ऐसा कुछ भी नहीं है. जैसे मैं कुछ नहीं लाया था उनको पता नहीं था कि ये सब चीजें होती है. मैं भी कुछ नहीं लाया था भाई. पोर्टफोलियो का स्ट्रेस मत ले. आवाज भी काफी लेट लेके आया तू. थैंक यू सर. थैंक यू बताने के लिए. ये सब का स्ट्रेस मत ले भाई. बी ऑनेस्ट.
बी ट्रू टू योर सेल्फ, पहले ऑनेस्ट होके जेईटी क्लियर कर, इंटरव्यू का बाद में देखेंगे. जितना उतना लिखना, शो ऑफ मत मारना आंसर शीट में. जी सर. बस सर मत बोल भाई. ठीक ठीक. हेलो अक्षत भैया. हेलो हेलो. थैंक यू भैया. हेलो अक्षत भैया. हाँ जी, हाँ जी बोलिए. हाँ भैया, मैं मेरा एक डाउट था. मैं ऑलरेडी मुंबई में हूँ और मैं MBA करने आया हूँ यहाँ पे, बट मेरा फोकस एक्टिंग पे है. तो अभी मैंने थिएटर्स वगैरह ज्वाइन नहीं किया है कुछ भी. मैं जस्ट फॉलो कर रहा हूँ स्टैनिस्लाव इसकी एन एक्टर प्रिपेयर्स जो बुक है. तो मुझे प्लेटफॉर्म चाहिए, जैसे कि आपको थोड़ा पता होगा मुंबई में कहाँ क्या ऐसा वगैरह कुछ. तो मुझे इसका कुछ आइडिया ही नहीं है, बस मैं थोड़ा पढ़ रहा हूँ. अच्छा, आई वुड से कि पहले वर्कशॉप्स ले लो किसी थिएटर में. अगर थिएटर कर रहे हो तो अच्छे से थिएटर करो, उसके बाद थ्योरी पढ़ो, बिकॉज थ्योरी का इतना यूज रह नहीं जाता. एंड आराम नगर में थिएटर ग्रुप्स हैं, उनको कांटेक्ट करो. इंस्टाग्राम पर ढूंढो, वर्कशॉप्स होती हैं, वो ज्वाइन करो. एंड उसके बाद स्टार्ट रीडिंग, बिकॉज पहले फॉर एग्जाम्पल हमारी सीनियर है सौरभ सारस्वत, ही इज टेकिंग अ वर्कशॉप. तो अगर उनसे कांटेक्ट कर पाओ तो बेटर है. एंड देन वो चीजें प्रैक्टिस करके तब जाके थ्योरी पढ़ो, तो ज्यादा हेल्प होगा. रादर देन, बिकॉज थ्योरी तुम्हारे माइंड को मतलब दही बल्ले बन जाएंगे और कुछ नहीं होगा थ्योरी से. तो ट्राई टू एंगेज, जस्ट गो एंड परफॉर्म जहां भी मौका मिलता है तुमको. कोई भी प्ले करना है, अपना खुद का करना है, स्टोरीज परफॉर्म करनी है. यहाँ पे आराम नगर में थिएटर्स बुक हो जाते हैं 5,000 रुपए में. अगर चार लोग मिलके कर रहे हो तो एक स्टोरी या एक प्ले, एक कहानी, जस्ट गो एंड परफॉर्म. एंड उसके बाद देखो ऑडियंस का क्या रिएक्शन है, एंड ऐसे अपने आप को डालते रहो परफॉर्मेंस स्पेस में. उससे ज्यादा लर्निंग होगी तुम्हारी. अच्छा भैया, और ये थिएटर्स जो है ये पेड वाले ही मिल रहे हैं मुझे, थोड़ा मैंने थोड़ा सर्च किया था, तो पेड वाले थ्रू जाना चाहिए कि या फिर वो सिर्फ अपने पेड के लिए ही काम करते हैं या फिर हम पे भी फोकस करते हैं, और कोई सजेस्ट करो थिएटर. हेलो हेलो. हाँ आपने सुना भैया. हाँ पेट के बाद से भूल नहीं आया कुछ नहीं. हाँ पेट का, और कोई थिएटर जो सजेस्ट कर सके. पेट भी चलेगा बट वहाँ मुझे प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए ऐसा. अरे अभिजीत का क्वेश्चन चेंज हो गया. इसने पूछा पेड़ वाले सिर्फ पेड़ के लिए अपने लिए देख रहे हैं या सॉरी सॉरी कर दे. हाँ हाँ वो भी थोड़ा कंफ्यूज हो गया यार. यहाँ पर जो वर्कशॉप होते हैं मोस्टली उनकी क्रेडिबिलिटी नहीं है नहीं, पर इधर यार अभी मेरे को भी ऐसे पता नहीं है थिएटर ग्रुप. हेलो अब आ रही आवाज. यस सर. हाँ तो अभी इधर मेरे को भी थिएटर ग्रुप ज्यादा पता नहीं है. तो अभी यू कैन कनेक्ट मी ऑन इंस्टाग्राम एंड आई कैन सजेस्ट यू विद लीड्स, कोई होंगे लोग, सो आई कैन गेट यू इन टच विद देम. बाकी अभी तो नहीं पता, मैं खुद अभी 4 महीने हुए मुझे मुंबई आए हुए. अच्छा आप ऑलरेडी मुंबई में हो. हाँ जी हाँ जी. हेलो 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 भाई. चलो लेट्स क्विकली टेक द लास्ट क्वेश्चन. हेलो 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 भाई. हाँ बोलो बोलो. मेरा नाम आनंद है. मैं FBI डायरेक्शन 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 सॉरी एक मिनट भाई. ऑडियो इसका डबल लैग हो रहा है. हाय गणेश, आई हैव अ क्वेश्चन. माय नेम इज विजय. हेलो हाँ मैडम. हेलो गाइस एमएसक्यू से रिलेटेड एक क्वेश्चन है. माइनस एक बार म्यूट करना. जस्ट ओके जस्ट अभी म्यूट किया. देखो
हेलो क्वेश्चन था हेलो हाँ बोल हाँ एमएसक्यू से पिछले बार क्वेश्चन आया था हाँ. तो ये क्वेश्चन आया था कि मतलब जो लेंथ ऑफ द शॉट है वो हाँ. किस पे डिपेंडेंट है तो वो तो बस मतलब मैंने जितना पढ़ा था उसमें सिनेमेटोग्राफी और एडिटिंग ही लेंथ ऑफ द शॉट डिसाइड करता है तो एमएसक्यू के लिए आया था तो इसके बाहर भी क्या कुछ है जो लेंथ ऑफ द शॉट डिसाइड करता है डायरेक्टर भाई व्हाट डू यू वांट टू शो दैट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग कैमरा और एडिट कहाँ पहुंच गया तू भाई नहीं अरे एमएसक्यू में एक सवाल था उसमें ऑप्शंस क्या थे उसमें ऑप्शंस थे सिनेमेटोग्राफी और एक्टिंग आर्ट डायरेक्शन और एडिटिंग तो एडिटिंग और सिनेमेटोग्राफी तो लेंथ ऑफ द शॉट्स डिसाइड करते हैं कैमरा वाला देखता भी नहीं है भाई नहीं कैमरा वाला भी कर सकता ना एडिटर मल्टीपल चॉइस वाला एमसीक्यू ना भाई एमएसक्यू सिलेक्टिव है मल्टीपल सिलेक्टिव मतलब इसमें मतलब दो सिलेक्ट कर सकता है हाँ मतलब एक से ज्यादा सिलेक्ट हो सकता है ओ भाई तब तो कैमरा भी दे सकता भाई इन कैमरा एडिटिंग बहुत लोग करते हैं एफटीआई में आके हेलो नहीं आर्ट आर्ट डायरेक्टर तो नहीं रहता है डेफिनेटली अबे कैमरा एंड एडिट ठीक है कैमरा एंड एडिट होना चाहिए मैं सेट गिरा देगा और एक चीज था मतलब ये प्रोडक्शन डिजाइन में ये कॉस्ट्यूम और मेकअप भी क्या प्रोडक्शन डिजाइन का पार्ट रहता है यस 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 ठीक है ठीक थैंक यू हेलो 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 धनुष भाई यस हेलो मेरा नाम आनंद है मैं मुंबई से हूँ मैं एफटीआई के डायरेक्शन कोर्स के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ अभी तो मेरा मोस्टली डाउट्स सब्जेक्टिव जो सब्जेक्टिव्स वाले में है तो जैसे ना एक क्वेश्चन एक कौन सी जगह का क्वेश्चन याद नहीं पता क्वेश्चन इसमें दो सिटी में ऑडियो गया हेलो हेलो हाँ बोल भाई बोल हेलो हेलो हाँ बोलो इमेज था लिखने का क्या बोला था उन्होंने उसको देख के अच्छा तो अगर ऐसा फोटोग्राफ्स या पेंटिंग्स को दिखा के कुछ लिखने का बोला तो मेनली जो विजुअल्स में जो एलिमेंट्स होते हैं सारे मींस अगर जितना आपको पता है उसमें कि जैसे कि टेक्सचर होते हैं स्पेस होता है लाइंस होती है फॉर्म्स होता है तो उनकी डिटेल्स आप लिख सकते हो मतलब मेनली अगर पेंटिंग्स के एलिमेंट्स के बारे में लिखने को बोला है तो कि डिस्क्राइब करो इन डिटेल्स तो जो भी आपको उसको देख के लगता है विजुअल को मतलब चाहे वो फोटोग्राफ्स हो या पेंटिंग्स हो तो उसमें आपको देख के जो लग रहा है कि मैं इसको देख के क्या लिख सकता हूँ तो जो अगर ये मैंने जो चीज़ें बताई वो एलिमेंट्स पार्ट होते हैं विजुअल्स के अगर वो भी नहीं पता है तो आपको उसको देख के इमोशनली क्या लग रहा है उसके बारे में लिख सकते हो जैसे इफ जो डिस्क्रिप्शन तूने दिया कि यार उसका सिर्फ आँख खुला हुआ है बाकी चेहरा ढका हुआ है और सिर्फ एक कैरेक्टर इन दैट पेंटिंग तो यू कैन स्टार्ट थिंकिंग अबाउट हिज साइक कि यार ये क्या कंसील करना चाहता है और ये क्या खुद ग्रास्प करना चाहता है दैट कैरेक्टर इन द पेंटिंग दैट सिंगल हूसोएवर इज द सब्जेक्ट अगर उस चीज पे अगर एलिमेंट्स पता है तो एलिमेंट्स डिस्क्राइब कर अगर वो नहीं पता है क्योंकि सबको ऐसे फाइन आर्ट्स बैकग्राउंड से नहीं आता है तो यू कैन राइट व्हाट यू फील इंस्टेंटली आफ्टर सीइंग दैट पिक्चर और पेंटिंग और एक जैसे मुझे कुछ भी लेकिन नॉर्मल कोई क्वेश्चन पूछा एक क्वेश्चन था लाइक मुझे दो फ्रेंड्स हैं दो बचपन के दोस्त हैं दो अपना गांव छोड़ के जा रहे हैं अलग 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 शहर में लाइक काम की वजह से सबकी वजह से तो दोनों के बीच का रिलेशन बताना है ऐसा एक क्वेश्चन था तो मैं लिखने का वे मैं किस तरह से लिखूं लाइक स्क्रीन प्ले के वे मेरे लिखे कि दोनों इस तरह जा रहे हैं के बीच में लिखा
इट इज नॉट नेसेसरी कि स्क्रीन प्ले के वे में हो. जब हमने एग्जाम दिया था तो उसमें एक क्वेश्चन आया था कि राइट इट इन द फॉर्म ऑफ अ स्क्रीन प्ले, तब स्क्रीन प्ले लिखना. अदरवाइज यू राइट इट इन अ नरेटिव फॉर्म, नॉर्मल स्टोरी जैसा. और अगर कुछ ना आए कि यार अब बैठ के वहां सोचने मत लग, बिकॉज काफी लिमिटेड टाइम होता है. थिंक अबाउट योर फ्रेंड जो खुद था तेरे साथ स्कूल में, उधर से उठा कोई इंसिडेंट और लिख डाल, एकदम ट्रू टू योर सेल्फ, जितना रियल हो सकता है. आप सब अपना प्लीज इंस्टाग्राम आईडी शेयर कर सकते हैं. फिलहाल तो मैं इंस्टाग्राम डिलीट कर दिया, फिर भी अगर कुछ डाउट्स रहे आपसे कुछ पूछ सकता हूं. मानस द स्टोरी टेलर. यार दानिश भाई ईमेल आईडी भाई, मैं भी अपना अपना बता दो, अपना दानिश भाई अपना बता दो. अरे मैं सबका शेयर जो भी आए बस दानिश भाई से पूछ लेना यार, जिसके क्वेश्चन होंगे दानिश भाई से डायरेक्टली पूछ लेना, वो मिल जाएगा जवाब. आप लोग अपना जो ये जो YouTube पे लाइव चल रहा है, वो YouTube पे जो लाइव पे शेयर होगा वहां पे तू लाइव बंद करके बात करेगा तो सुन लेगा. मैं बस में उसलिए आवाज आ रहा है. अच्छा अच्छा, मतलब YouTube पे आप लोग का लाइव चल रहा है YouTube पे, तो YouTube पे लाइव बंद होने के बाद जो लाइव का सेशन है शेयर होगा वहां पे? हां हां उधर ही रहेगा. ओके मैं वहां से लॉग आउट कर लूंगा, मिस मिस किया वहां से देख लूंगा. यस यस. For subjective questions like describe the editing pattern of a sequence, describe a movie like from editing perspective, etc. Should I look for movies that have used specific editing patterns and study them, or can I write about a movie that I like and understood? For example, Tamil movie like Padachanai. Interesting. Word may not be known by the person who corrects the paper. How would this happen? Am I on mute? I think you should go for the one that you like. It need not be something that's textually been going on, because I have written about Tamil films. I was that my thing was also. I also wrote about a Bengali film. So watching, nahi watching, wo tu mat tension le. Unhone nahi dekha to tera galti nahi. So you write about the film that you like. I wrote about a couple of Manaratnam films. I've written about stupid films that I didn't like Imtiaz Ali film ya kuch to. To matlab main bahut honestly main aise nahi soch raha tha ki wo dekha rahega nahi dekha rahega. So whichever film was closer to me, I've written about that. So you should go for the Chennai. Okay, great. I just have a follow up question on that. Yeah. Say for example, I look through a lot of editing videos and after watching somebody's post on a video about Dunkirk, I watch the film again. I get to understand it better. Super. If I use that as an example of what I've already watched as in a YouTube video and write as my answer, because I've understood it better, would it be against it because I have gained the knowledge from a YouTube video and shared along with what I know, or it should be perfectly from what I understand from my own thinking? No, it's definitely okay to cite things. It should be presented in a way that it's obviously when we read something, we are going to change our views, right? Same person. My name is Vijay. I'm asking the follow-up question on this. Okay. Can you just mute yourself? Yeah, thank you. So, I was saying... Hello? What was saying? You're talking about... Hello? Yeah, so you look at YouTube video and you obviously have your own thing also. You just mix both things and then write it. So, that should be fine. Hello. Okay, thanks so much for the time. Thank you. Yeah. Mera sawal hai ki what if FTI mein hamara nahi ho pata hai to
वैसे हो जाएगा तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन अगर नहीं होता है तो किसी और इंस्टीट्यूट में फिर अगर हम जाएं तो कौन से में जाएं, आप क्या सजेस्ट करेंगे? मतलब पूरी तरह डिपेंड नहीं रह सकते ना एफपीआई पे भी। दिस इज अ वेरी गुड लास्ट क्वेश्चन। तो नहीं हुआ है तो नहीं हुआ यार, देखेंगे अभी बाकी इंस्टीट्यूट्स। देख मैंने भी रिसर्च किया है, देयर आर आल्सो इंस्टीट्यूट्स अब्रॉड, बट देयर इज अ न्यू एफटीआई, सर एफटीआई इन दिस थिंग ईटानगर, ईटानगर इज दैट फंक्शनल? आई थिंक इट्स फंक्शनल। एक रोहतक में भी है बट इट इज नॉट टू मच। हाँ बट अदर इंस्टीट्यूट कुछ है क्या? आई थिंक विस्लिंग वुड्स ही एक बड़ा है जो बहुत बहुत ही एक्सपेंसिव है। अन्नपूर्णा इज देयर इन हैदराबाद, चेन्नई हैज इट्स ओन इंस्टीट्यूट, अभी न्यू ओपन भी वो है ना, सो देयर आर लॉट ऑफ ऑप्शन। केरला में एक है ना, केरला का, केरला में भी एक इंस्टीट्यूट है, नारायण नारायण। सो देयर आर एलवी प्रसाद कैसा है? LB Any idea? Also good. We actually happened to visit it once and it was a quite interesting place. पर जो भी है यार, मतलब इतना इतना lavish तो नहीं है, ठीक है, to be very frank, FTI जितना 60 साल के ऊपर हो गया है, मतलब they have a very good record of people who have come out. So ये वाला experience तो नहीं मिलेगा obviously, but just if you are looking for things, because I was looking at Whistling Woods, SRFTI. मैंने SRFTI का, हम लोग का time में दोनों अलग exam था, so I'd applied for SRFTI, I got through there also. मैं गया नहीं फिर. So you'll have to keep hunting for this. I think बहुत सारे institutes हैं which are like government undertaken also, so it is okay to study there also. रोहतक में भी, हरियाणा, रोहतक हरियाणा में भी, मध्य प्रदेश में क्या है वो, मध्य प्रदेश का एक थिएटर एक्टिंग एमपीएसडी। यू सेड यू हैव आल्सो बीन थ्रू सम अब्रॉड इंस्टीट्यूट्स, लाइक कैन यू रिकमेंड सम ऑफ देम? मैंने तो यार फामु देखा था एक, टिस्क के अंदर भी फिल्म मेकिंग है क्या? टिस्क के अंदर फिल्म मेकिंग है, ऐसा करने के लिए तो बहुत यार, कर गया चले जाओ, बीएफआई चले जाओ, बीएफआई है एक्चुअली। जामिया का मास्कॉम फॉर जामिया का मास्कॉम डॉक्यूमेंट्री, इफ यू आर इंटरेस्टेड इन मेकिंग एथनोग्राफिक डॉक्यूमेंट्री, हां दे हैव अ क्रिएटिव डॉक्यूमेंट्री कोर्स इन श्री औरबंदर सेक्टर ऑफ व्हाट इज इट, श्री औरबंदर एक सवाल था, अगर क्या एफटीआई परस्यू करते टाइम, कोर्स परस्यू करते टाइम हम लोग खुद के लिए कुछ एक्सटर्नल प्रोजेक्ट्स करने का हमको टाइम मिलता है, जो मतलब कुछ एडिट कर ले या उसके मतलब फंड्स के लिए, फंड्स के लिए एडिट एडिटिंग बट यूजुअली जो छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स मिल जाते हैं अपने, इसके लिए हम कर लेते हैं। हाँ अभी धनेश को ज्यादा भाव मत दो, नहीं तो वो अभी पेंट करने वाला है ये चीज़, आने वाले टाइम में। और ये तीन साल का कोर्स जो है वो 3.5 years तक में हो जाएगा, मतलब 3.5 में हो जाएगा या उससे ज्यादा टाइम लगने का कितना चांस है, मतलब कैसे आप इसको रेट करेंगे? देख मैक्सिमम तो 6 साल हुआ है, आई थिंक 8 साल वो वहां पे आके कल 8 को 16 में अनिंदो का डिपेंड करेगा कि तेरे नहीं, कोविड को इग्नोर अगर कर दे तो मतलब वैसे कैसा, इग्नोर करके है ये, करते हैं ये, बट वो पुराना था, अभी नहीं है, बार्सिलोना टाइम नहीं आता है भाई, आज बार्सिलोना टाइम है, या So, अगर आपकी बैच कोविड का माइनस कर देंगे तो आपका ऑन टाइम चल रहा है। 3.5 ओके या जूनियर बैचेस इज एट
3.5 एंड तो अगर 3 साल का टाइम हाथ में है, अगर मतलब 3 साल का अगर है टाइम घर से या हाथ में है अगर, तो yes. सोच सकता है ना मतलब yes, क्योंकि yes, मैंने yes. सुना है कि 5 साल लग ही जाते हैं, तो आप 5 साल का टाइम है नहीं है तो नहीं फिर बताओ करके नहीं लगेगा तुमको, ठीक है, थैंक यू। जिन केसेस में डिले भी हुआ है कोई कोर्स, तो इज देयर अ पर्टिकुलर रीजन की किस वजह से डिले हो रहा है? पर्टिकुलर रीजन, द रीजंस वर डिफरेंट एट डिफरेंट पॉइंट्स ऑफ टाइम, सो पीपल हैड टू स्टॉल क्लासेस आल्सो, तो देयर कुड बी एनीथिंग दैट हैपेंस इनसाइड, एंड तुम 5 साल भी रहोगे यू वोंट रिग्रेट बीइंग एट एफके आल्सो ऑन पेपर, वो तो कोई इशू नहीं है। Also, the previous syllabus which was followed, it was on paper for like a 3-year course, but it was impossible to execute in a 3-year thing. So that's why also it used to get delayed. So now we have a new syllabus on place. Yeah, syllabus is there, resources are there. अभी institute में ये चल रहा है। मतलब थोड़ा delay तो होगा हमको, वो जब dialogue का यार clash होगा, शुरू होगा clash होगा, back to back batches हैं। मैं बन जाएगा। Exam. Hello. मतलब इतने अभी वो चल रहा है। जो आ रही है। वन वर्ड आंसर एफटीआई और एसआरएफटी। हां बोल। हेलो। वन वर्ड आंसर एफटीआई और एसआरएफटी। एफटीआई ऑलवेज। ऑन द एसआरएफटी आल्सो इफ यू वांट। नो या वी हैव फ्रेंड्स आल्सो फ्रॉम एसआरएफटी का कैमरा, दो तीन डिपार्टमेंट तो बहुत अच्छा है यहां से, ये बता दो यार। अच्छा। जो सीरियसली है अगर माने सब इधर ही आ गए तो इसको एंड करके सब लोग आ जाओ, फिर हम लोग भाई देयर आर फ्यू डिपार्टमेंट्स जो एसआरएफटी के अच्छे हैं। तो अगर एकदम ऐसा मतलब यू आर नॉट ओनली थिंकिंग अबाउट मेकिंग मनी फ्रॉम दिस प्रोफेशन एंड यू रियली वांट टू गेट डीप इनटू इट, तो और तो स्पेशली एसआरएफटी का सिनेमेटोग्राफी में तुमको ज्यादा एक्सप्लोर करने का मौका मिलेगा। तो मे बी अगर एफटीआई आए और तुम्हारे आने के बाद यहाँ अच्छे प्रोफेसर आ गए और रिसोर्सेज मिल गई ज्यादा सुधर गए हालात, तो अच्छी बात है, बिकॉज एसआरएफटी इज इन अभी करेंटली इट इज बेटर इन सिनेमेटोग्राफी डिपार्टमेंट टीचर्स के हिसाब से, इवन द डायरेक्शन डिपार्टमेंट आल्सो, नॉट डायरेक्शन डिपार्टमेंट सॉरी। हेलो, लाइक दिस इज वेरी गुड बट दिस इज रियली बैड। हेलो, हां आप क्वेश्चन मनोज भैया, यार हो गया एक एक बस लास्ट मनोज भैया, बता भाई बता। हां भैया, एक ना सवाल आया था ये 2020 में कि एक सीन के 10 शॉट को लिखने हैं, तो उसको पॉइंट वाइज लिखना है कि ऐसे पैराग्राफ में? नहीं नहीं, जैसे भी कर दे तू, जिसमें कंफर्टेबल है, टाइम बचा उधर, टाइम मैनेजमेंट तेरा आंसर पूरा होना चाहिए, दो चीजें इंपॉर्टेंट है। देखो प्रैग्मैटिक आदमी है मानस। अच्छा तो अच्छा आंसर दे रहा है, एकदम लिख के जाना। ओके भैया, थैंक यू, ठीक है, चलो ऑन दैट नोट ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू गाइस। हां यार, ऑल द बेस्ट एवरीवन, ज्यादा स्ट्रेस मत लेना यार। Thank you, Akshat, for coming from Bombay. Janish bhai, suno na. Schedule. अरे, हाँ बोलो ना। Janish bhai. हाँ बोलो ना। Placement वगैरह होता है क्या college में? हाँ, मेरा placement हो गया भाई। YouTube में? YouTube पे हो गया। नहीं भाई, सुनो जितने लोग। अरे आप आंदोलन क्यों करते हो FTA में? अरे थैंक यू भाई, थैंक यू। सुन भाई, जितने लोगों को दो चीज मत पूछना प्लीज, लाइक और प्लेसमेंट, ये दोनों चीज पूछना मत। गणेश भैया यार, गणेश भैया आपको मैसेज कर दिया मैंने। ओके, आप सच में ईमानदार हो यार, इंस्टाग्राम सच में ईमानदार हो भाई, ईमानदारी से क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन है, कोई बात नहीं, हेलो हेलो, हमने लेट आया क्या? हाँ लेट आया था, मैं पूछ रहा था अगर कोई पहले से किसी दूसरे इंस्टीट्यूट पे पढ़ाई कर रहा है, तो उसके लिए अगर एडमिशन दे रहे हैं वो, तो उसको कैसे इम्पोर्टेंस दी जाती है? उसको ये कहा जाता है कि तुम तो सीख रहे हो, तुम वहीं पे क्यों नहीं सीख रहे हो, तुम यहाँ क्यों आना चाहते हो? ऐसे कोई रीजनल इंस्टीट्यूट के होता है सर, ऐसा कुछ नहीं होता है। एफटीआई के अंदर टीवी करने के बाद एफटीआई में फिल्म विंग में ज्वाइन करते हैं, तो लोग 4 साल का पढ़ाई करते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ, मतलब जैसे ऐसे सुब्बा बोल के एक हरियाणा में, एक रूपकोले कलकत्ता में, और के नारायण जो साउथ में, इसमें कोई पढ़ाई करके आया है तो नहीं, उसको अगर दोबारे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। नहीं नहीं भाई, कितने लोग एनएसडी करके एफटीआई करके आते हैं, केआर में भी तो आया है, केआर से आए बहुत लोग। ओके लास्ट क्वेश्चन है, ओके ओके थैंक यू। मैसेज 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 आप मेरे को मैसेज करो मेरे को। ओके थैंक यू। एक एक लास्ट लास्ट बता बता पक्का लास्ट है। मेरा क्या अभी थर्ड ईयर फाइनल चल रहा है, तो मतलब जैसे कि ये क्लियर हो जाता है एग्जाम और फिर रिजल्ट आने के बाद, मतलब ये लोग कब तक ये लोग फाइनल रिजल्ट लेते हैं इस चीज का, थर्ड ईयर का? हाँ, क्योंकि अभी तक तो हमारा फाइनल ईयर का अभी एग्जाम हुआ नहीं है, तो एक्सपेक्टेड है कि सितंबर तक हो जाए। हाँ, तो कोर्स खत्म शुरू होने से पहले खत्म हो जाना चाहिए। हाँ, बस वही होता। प्रोविजनल सर्टिफिकेट लग जाता है, अगर तुम अपने कॉलेज से प्रोविजनल डिग्री मिलती है वो सर्टिफिकेट देते हैं, यू कैन प्लेस दैट टिल द टाइम आपकी डिग्री नहीं आ जाती, उसके बाद आप डिग्री लगा सकते हो। वैसा रहता है, आपके टाइम ऑफ एडमिशन पे आ जानी चाहिए आपकी डिग्री, ऐसा होता है। ओके, वो कब तक होता है एफटीआई में? जैसे अभी जून में रिजल्ट आ जाएगा, फिर उसके बाद कब तक आ सकता है वो एडमिशन? जून के बाद आई थिंक सेशन सितंबर में, जुलाई में नहीं होगा, अगस्त में होगा। अच्छा, जो लेट के लेकर के बोलते अगस्त फर्स्ट से हमारे तो इसी साल पास आउट होने वाले हो ना तुम, इसी साल पास आउट हो, इसी साल पास आउट। हां, तो बस इसी साल पास आउट होने वाले हो तो हो जाएगा। हां, लेकिन जिसकी जिनको डिग्री अगर नवंबर और दिसंबर में मिलेगी तो वो एलिजिबल है क्या? नहीं, चिंता मत करो, प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिल जाता है। नहीं नहीं, अक्षत अक्षत, समवन इज पासिंग आउट इन नवंबर, समवन हु इज गेटिंग हिज डिग्री इन नवंबर वोंट बी एबल टू गेट एडमिटेड इनटू एफटीआई। नहीं, बट मेरे टाइम पे डिग्रीज नहीं आई थी, बट रिजल्ट आ चुका था, तो रिजल्ट को अपलोड कर लगा दीजिए। फिनिश द कोर्स, मेरा कोर्स खत्म हो गया था ना, तो उसका नंबर में उसका फाइनल सेमेस्टर नवंबर में होने वाला है, तो वो तो नहीं अप्लाई कर सकता, वो फंस जाएगा। नहीं नहीं, कोर्स मेरा जून में ही खत्म हो जाएगा, लेकिन डिग्री तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं, तेरे को नवंबर में डिग्री चल जाएगा, डिग्री बाद में भी आई चलेगा, मार्कशीट मिल जाएगी, मार्कशीट आने की यूनियन टू प्रोफेशनल सर्टिफिकेट, और उस एग्जाम में पास भी होना है भाई। गौरव, ये सही है, सही है। चलो फिर भाई, आप लोग अभी पास आउट हो रहे हो मतलब इस सेमेस्टर के बाद के लिए रुके थे, बैग हमारा पैक है, तो आपको असिस्ट करने आ सकते हैं ना बाद में। बिल्कुल, मान मान को जैसे ही काम मिलता है लगेज फोन करता मैं, इसको मैसेज करो सबको भाई, हम खुद ही अभी असिस्ट करने के लिए ढूंढ रहे हैं मौके, हम थोड़े पैसे कमाने लग जाएंगे, फिर हम तुमको ले सकते हैं। सब देखना YouTube चैनल का बैकग्राउंड। हाँ, हाँ। ऐसा बैकग्राउंड नहीं होगा। उस टाइम एक बार सेशन कराएंगे कि हम कैसे काम उठा सकते हैं। We will do that soon, इंशाल्लाह। उसके लिए डिस्कस। चलो। भाई बहुत बहुत थैंक यू, बहुत ही इनसाइटफुल सेशन था, बहुत ऑलमोस्ट हर एस्पेक्ट कवर हो गया। थैंक यू सो मच। थैंक यू भाई। थैंक यू सो मच। ऑल द बेस्ट। थैंक यू भैया। थैंक यू सो मच। All the best. Thank you, भैया. Thank you. एक बार सब. Thank you to all the भैयास. All the भैयास. Bye bye. All the best. Bye. Screenshot ले लिया सर मैंने. देखा कितना screen है.